Yeah. So let's do a little bit recap of what we did in the last lecture. Correct. So हम लोगों ने simple simple सी चीजें पढ़ी थी, वही चीजों का अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, recap लेने वाले हैं. We studied about rectilinear motion, that is one dimensional motion. We studied about position, purpose of position, that it indicates the location. So we studied that. After that, we studied that position can be positive, can be negative, or can be zero. Yes, Pooja. Displacement is nothing but change of position. So whenever the position is changed, displacement occurs. Displacement can also be positive, negative, or zero. Next concept, हम लोगों ने देखा था कि displacement is the shortest distance possible. So you need to remember this logic. Next देखा था हम लोगों ने distance और path length. Distance or path length is a scalar quantity. So distance will always be greater or equal to displacement. कभी वो displacement से कम नहीं होगा. After that we studied about average velocity. Average velocity is displacement upon time. That is delta x upon delta t. So you can write it as x2 minus x1 upon t2 minus t1. Average velocity is always calculated for entire process. That it starts से लेके end तक. After that, we studied about instantaneous velocity. This velocity is calculated for a specific instant, एक specific time के लिए. जैसे हम अगर एक journey देख रहे हैं, so we are not gonna calculate velocity for complete journey AB. Rather than that, we are gonna calculate it for the point C. ये करने में आपको एक tool help करता है, जिसको बोलते हैं limit. If we use limit, then Pikachu का Raichu होता है. That is this delta x by delta t gets converted to dx by dt. That is, it gets converted into derivative form. Okay, ये जो चीज है आज पढ़ेंगे. ये जो derivative कर रहा था ना, मैं derivative, derivative, वो आज करेंगे, आज इसके ही sums करेंगे. Okay, पूरा proper way में understand कर लेंगे. Next one is average acceleration. What is average acceleration? It is change in velocity upon time. So you can use v2 minus v1 upon t2 minus t1. Instantaneous acceleration, on the other hand, you have to use limit and you will get this. After that, I told you one more extra term known as jerk, which is change in acceleration per unit time. And iska unit hota hai meter per second cube. So jerk is a new term for you. Next, sums kiye the hum logo ne, jisme hum logo ne Pythagoras theorem se ek logic solve kiya tha and vectors ke sum mein, vector ke term mein solve kiya tha. Then we solved a very tricky sum, जिसको समझने के लिए अपने को बहुत टाइम गया था, बट एट द एंड बहुत सारे लोगों को अच्छी तरह से समझा था. ओके, एंड नाउ वी आर गोना मूव विद द नेक्स्ट कांसेप्ट. हाँ बोलना बोलना. एक्सप्लेन करो ना डायग्राम से. कौन सा वाला सम? हाँ ये वाला सिर्फ डायग्राम. डायग्राम ओके. सी क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन में बोला है कि अपने पास जो एक पर्सन है वो 30 मीटर नॉर्थ जा रहा है. ओके, सो आई सिलेक्टेड सम डायरेक्शन, आई टुक नॉर्थ एज अपवर्ड. अगर समझ तू डिसाइड करती है कि तेरा नॉर्थ राइट है, देन आल्सो इट इज अलाउड. तेरे डायरेक्शंस के हिसाब से मोशन देंगे. तो मैंने क्या किया, मैंने नॉर्थ को अपवर्ड लिया, साउथ नीचे हुआ, फिर ईस्ट राइट वाला, वेस्ट लेफ्ट वाला. सो इन द क्वेश्चन दे हैव गिवन दैट द पर्सन एक्चुअली ट्रेवल्स नॉर्थ में कितना, 30. सो ये 30 मीटर उसका मैग्नीट्यूड हुआ. बट सिंस इट इज नॉर्थ डायरेक्शन, इट इज लाइक इन द वाई डायरेक्शन. So I will be calling it as 30J. Once it goes to the top, or that person goes to the top, what is going to happen? Wo right leta hai. Then it 20 meter east jata hai. That means 20 meter in this direction. So 20 meter over here. Abhi along x-axis jab hota hai, to hum log kya bolte hai usko? I bolte hai. So this will be 20I. After that, what he does, wo north साउथ वेस्ट जाता है 30√2. साउथ वेस्ट मतलब कौन सा हुआ, ये साउथ, ये वेस्ट, तो ये हुआ साउथ वेस्ट. सो इन दिस डायरेक्शन कितना हुआ डिस्टेंस, 30√2. इज इट क्लियर नाउ? यस सर. वेरी गुड, वेलकम. जानवी आई कैन नॉट सी योर कैमरा आउटपुट, यू हैव टू डू समथिंग अबाउट इट. सेम गोज फॉर अर्चिता सर. हाँ बोलो सर. वो फॉर्मूला है ना, कौन सा, ये आईजे के वाला, दिस वन एकदम नीचे वाला,
एकदम लास्ट। हाँ ये अच्छा, ये कैलकुलेशन है रे। अभी देख तू, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट इज नथिंग बट रिजल्टेंट एक्चुअली, या फिर ये अपना रिजल्टेंट है। व्हाट इज रिजल्टेंट? इट इज एडिशन ऑफ ऑल द वेक्टर्स टुगेदर। ओके, सो व्हाट आई एम डूइंग इनडायरेक्टली इज दैट आई एम एडिंग दिस वेक्टर्स टुगेदर। पहले मैं 30j दूंगा, उसको ऐड करूंगा। सो 30j, उसमें क्या ऐड करूंगा? 20i। फिर उसमें ये देख, ये वाला वेक्टर है, इसके दो कंपोनेंट हमने निकाले। आई एम नॉट डायरेक्टली गोना ऐड दिस 30√2, रादर देन दैट आई एम गोना ऐड 30√2 के कंपोनेंट। तो ये कैसा हुआ? कंपोनेंट डाउनवर्ड हुआ, तो ये निगेटिव हुआ, निगेटिव जे, तो वो ऐड किया। और फिर ये वाला कंपोनेंट ये ऐड किया। फिर cos 45 इज 1/√2, sin 45 1/√2, सो देयर विल बी कैंसिलेशन, √2, √2, √2। नाउ इज इट क्लियर? यस सर, नाउ इट इज क्लियर, थैंक यू सर। तो सबसे फर्स्ट पेज पे जो फर्स्ट पॉइंट था ना, वो समझा नहीं मेरे को। सबसे फर्स्ट, एकदम फर्स्ट पेज पे, एकदम फर्स्ट फर्स्ट मोशन अलोंग स्ट्रेट लाइन, ये रेक्टिलिनियर मोशन। हाँ, जब भी कोई भी मोशन एक सिंगल एक्सिस पे होता है तो उसको बोलते हैं 1D मोशन। जैसे अभी समझिए, तूने एक्स एक्सिस कंसिडर किया और इस एक्स एक्सिस के अलोंग एक व्हीकल मूव हो रहा है, the vehicle that you are seeing right now. So, भले ही वो आगे जाए पीछे जाए, that doesn't matter. Is it following the single axis का rule? Then it is 1D. अगर समझ, यही vehicle थोड़ा टेढ़ा जा रहा है, तो ये सिर्फ along x move नहीं कर रहा है, it is also moving along y. So that will be 2D. Is it clear now? Okay sir. That's it. Very good. और किसी को कुछ doubt इसमें, basic concepts में? Okay, now what we are gonna do is that Zuhair, video on kar, mic iska on hai, check karo. Palak, video on karna. मानव, श्रेया, प्रियांशु, ऋषि, नेहा, मानसी, आयुष। आयुष, तूने लास्ट लेक्चर एक्सक्यूज दिया था, ये लेक्चर एक्सक्यूज नहीं चलेगा। प्रिया, कनक सर, लेकिन एक्सक्यूज भी तो सुनो सर। क्या है? मैं बाहर में हूँ, मतलब मैं घर पे नहीं हूँ एक्चुअली, मैं आउट ऑफ मुंबई हूँ और मेरे में 1GB नेट है, जिसमें मैं और मेरे भाई दोनों लेक्चर करते, यही तो एक्सक्यूज है, नहीं तो मैं वीडियो ऑन कर लेता। ठीक है, आप लेक्चर के बाद ये सेम बात सुलोचना मैम इसको बताओगे? ओके, यही सेम बात सुलोचना मैम को बता दिया था पहले ही लेक्चर में। ठीक है, चलेगा। हाँ। मुंबई कब आ रहा है फिर? उधर ही रहने का इरादा है? नहीं सर, वो थोड़े टाइम के लिए आया हूं, अभी मंडे को मैं पहुंच जाऊंगा घर पे रिटर्न, ये मंडे। ठीक है, चलेगा। चलो, लेट्स कंटिन्यू विद द नेक्स्ट लॉजिक नाउ। गाइस, व्हाट वी आर गोना डू इज दैट वी आर गोना स्टडी डिफरेंशिएशन एंड डिफरेंशिएशन रिलेटेड टर्म्स। अभी ये डिफरेंशिएशन क्यों पढ़ा रहा, उसके पीछे रीजन समझो। पहले बात, अपने को ना ऐसे सम्स आते हैं एंट्रेंस में जिसे सॉल्व करने के लिए वी रिक्वायर अ लिटिल बिट लाइक दीज टर्म्स। तो पहले डेरिवेटिव समझते हैं। आई ऑलरेडी हैव दैट इन द नोट्स, तो हम लोग वही नोट्स पहले फॉलो करेंगे। ओके, पहले डेरिवेटिव यू यूज करते हैं, उसका रीजन समझते हैं। चलो, मान के चलो यू हैव दिस पर्टिकुलर एरिया, ओके, या फिर आपके पास ये स्क्वायर है। व्हाट इज एरिया ऑफ द स्क्वायर? साइड स्क्वायर, एल स्क्वायर। चलो ये एल है। इफ आई राइट ट्राइंगल, देन व्हाट विल यू से एरिया ऑफ द ट्राइंगल? वेरी गुड। नाउ कम ऑन, अभी जितने जोश में आपने बताया उतने ही जोश में ये आंसर करना। ओके, व्हाट इज एरिया ऑफ दिस? सर, ये ग्राफ पर ये पता चले। हाँ, ग्राफ यूज करके पता करेंगे, करेक्ट। तो ग्राफ मेथड कितने लोगों को पता है? हैव यू हर्ड अबाउट ग्राफ मेथड? नो सर। नो, एसएससी वालों को, एसएससी वालों को मे भी ये पता नहीं है, तो उनके लिए मैं ये लेक्चर बताया ना। अरे बट तू लास्ट लेक्चर नीट में थोड़ी था, ये तूने दूसरी जगह अटेंड किया होगा ये। नहीं सर, आपने ही बताया लास्ट लेक्चर ग्राफ मेथड पूरा।
नहीं तो सर सच्ची में मैंने नीट बैच में बताया नहीं सर नहीं सर बोल रहा हूँ उसने दूसरे बैच में अटेंड किया और ठीक है तो ना ग्राफ मेथड में आपको बताता हूँ क्या होता है ग्राफ मेथड तो बेसिकली हम क्या करते हैं किधर गया रे किधर गया किधर गया एक नया पेज ऐड करना है बट आई नीड टू चेंज इट्स टेम्पलेट या सो दिस इज हाउ योर ग्राफ लुक लाइक करेक्ट ऐसे दिखता है ना ग्राफ सो इन ऑर्डर टू कैलकुलेट दिस पर्टिकुलर एरिया व्हाट वी डू वी टेक रैंडम शेप जो हम लोग निकाल रहे थे लिया एंड देन वी काउंट द स्क्वायर इनसाइड इट मतलब मैंने ना ग्राफ के ऊपर वो रैंडम शेप क्रिएट किया सी हाउ वी आर गोना डू इट ध्यान से देखो ओके फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू अंडरस्टैंड कि एवरी सिंगल स्क्वायर ऑन द ग्राफ is actually made up of 1 centimeter by 1 centimeter. Agree? ये पता है आपको? Yes sir. Okay. Yes. So area क्या हो जाएगा? It will be 1 centimeter into 1 centimeter. That is 1 centimeter square. Simple concept. Okay? अगर सोचो मेरे graph ने ऐसे बहुत सारे areas को खाया है. So what I'm gonna do is that I'm gonna calculate these brackets. 1, 2, 3, 4, 5 completed दे रहा हूँ 6 ये almost completed है 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ये भी completed है 15, 16 something like that okay तो 16 complete square है एक square का area 1 centimeter square है तो 16 का कितना हुआ 16 times 1 that is 16 centimeter square easy okay ये आपको समझा अभी जो बचे कुचे उनका क्या तो बचे कुचे में हम क्या करते हैं देखो अभी ये कैसा है ये हाफ है ना ऐसा और ये उसका रिमेनिंग हाफ है ऐसे समझो तो मैं इसको कंबाइंड 1 कैलकुलेट करूँ ओके सो ये हो गया 17 फिर इसके बाद इसको और इसको कंबाइंड 1 लेता हूँ तो 18 सो आप ना ऐसे टोटल स्क्वायर कैलकुलेट करोगे तो आपको कोई ना कोई अप्रोक्सीमेट एरिया मिल जाएगा दिस इज हाउ वी कैन कैलकुलेट अननोन शेप का एरिया ये सेम चीज मैंने स्कूल में ट्राई की थी विद पीपल लीव तो मैंने वो पीपल का लीव लिया था और उसको ट्रेस किया था ग्राफ पे एंड आई हैव कैलकुलेटेड था ओके और आपको पता ही है ना वो पीपल का लीव बुक्स में रखने के बाद कैसे खूबसूरत नक्शा बना देता है नेट नेट हैव यू ट्राइड दिस आप ट्राई करके देखो अगर आपने ट्राई नहीं किया तो हाँ तो वही चीज वही मतलब इसीलिए तो स्पेसिफिकली पीपल लीव लिया था मैंने एक्सपेरिमेंट के तो दिस वॉज द एक्सपेरिमेंट अभी सीन क्या करते हैं ये तो इजी चीज है इसमें कोई बड़ा इशू नहीं है बट लेट्स टेक श्रेया को मैंने एक टास्क दिया ओके क्योंकि उसका कैमरा ऑन नहीं हो रहा तो श्रेया को मैंने क्या दिया एक टास्क दिया एंड व्हाट शी हैज टू डू शी हैज टू कैलकुलेट माउंट एवरेस्ट का एरिया क्या करना है उसको माउंट एवरेस्ट का एरिया निकालना है अभी माउंट एवरेस्ट कितना बड़ा है समवेयर अराउंड 8.4 किलोमीटर इन हाइट तो वो क्या करेगी वो एक बड़ा ग्राफ पेपर लेगी 8.5 किलोमीटर का बराबर एंड देन शी विल क्लाइंब द माउंट एवरेस्ट फिर माउंट एवरेस्ट में ग्राफ पेपर अटैच करके वो पेंसिल से क्या करेगी उसके ऊपर ऐसे ये खींचेगी नक्शा खींचेगी देन वो क्या करेगी बाद में ये होने के बाद वो स्क्वायर कैलकुलेट करेगी डोंट यू थिंक दिस मेथड इज एक्चुअली अ लिटिल बिट डिफिकल्ट लिटिल बिट स्टूपिड एग्री ना इतना कौन करेगा माउंट एवरेस्ट लेके जाएगा एंड ऑल दैट सो वी रिक्वायर अनदर मेथड फॉर दिस काइंड ऑफ अननोन एरियाज फाइंडिंग आउट अननोन वॉल्यूम्स That method is nothing but derivative and integration, also known as calculus. इस calculus में से जो derivative का part है ना अक्षय तूने दूसरे batch में बैठा था वो मेरे को याद है इसमें से ये जो calculus का जो part सर वो 11th का batch था 11th का batch था अभी अभी आप 12th में पहुंच गए हाँ okay I got it तो ये जो scene है ना अभी देखो तो अभी क्या करेंगे हम लोग ये जो बड़ा वाला area दिख रहा है आपको अमीबा जैसा दिस इज अमीबा तो अमीबा को क्या करना है पता है आपको अमीबा में आपको एक छोटा सा स्क्वायर सिलेक्ट करना है या फिर एक छोटा सा रीजन सिलेक्ट करना है सो डू वी हैव टू ऑलवेज सिलेक्ट स्क्वायर नॉट नेसेसरी यू कैन सिलेक्ट ट्रायंगल इंस्टेड यू कैन सिलेक्ट सर्कल इंस्टेड बट वॉट एवर यू हैव चोजन मस्ट हैव अ डेफिनेट फॉर्मूला जैसे सर्कल का एक फिक्स फॉर्मूला है एरिया का ट्रायंगल का फिक्स फॉर्मूला है Similarly, this
इनसाइड ऑब्जेक्ट शुड हैव डेफिनेट फॉर्मूला. तो मैंने क्या किया, इसके अंदर एक स्क्वायर सिलेक्ट किया. ये जो प्रोसेस होता है विद इन विच आई सिलेक्ट स्मॉल रीजन और स्मॉल एरिया इनसाइड बिग एरिया इज नोन एज डिफरेंशिएशन. वी कॉल इट डिफरेंशिएशन. और वापस बोलो ना, नहीं समझो. अरे यार ठीक है डियर, देख तेरे पास बड़ा रीजन है, उस बड़े रीजन में तू क्या करती है, एक छोटा सा रीजन सिलेक्ट करती है, समझा? तो ये जो छोटा सा रीजन सिलेक्ट करने का प्रोसेस है ना, मतलब क्या कर रहा है, बड़े रीजन में से छोटा रीजन जस्ट सिलेक्ट करना है. अभी इसमें क्या किया था तूने, कंप्लीट स्क्वायर काउंट कर रही थी. तो कंप्लीट स्क्वायर काउंट करने के लिए एक स्क्वायर मालूम होना जरूरी है ना. ग्राफ पेपर में कैसे एक स्क्वायर डायरेक्टली मिलता है. सिमिलरली यू गॉट वन स्क्वायर ओवर हियर, तो ये तेरे को मिला वन स्क्वायर. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो ये जो वन स्क्वायर सिलेक्ट करने का प्रोसेस है उसको बोलते हैं डेरिवेटिव. अभी क्लियर हुआ? यस सर. ओके, सो अभी डेरिवेटिव होने के बाद नेक्स्ट प्रोसेस में क्या करोगे आप? ग्राफ पेपर पे क्या करते थे, स्क्वायर को कंबाइंड करते थे, ऐड करते थे. इज माय वॉइस ब्रेकिंग? नो सर. नो सर. रेंज में चली जा. सो व्हाट यू आर गोना डू नाउ, यू आर गोना ऐड दिस स्क्वायर्स टुगेदर. क्या करेंगे, इन स्क्वायर्स को ऐड करेंगे. ये जो स्क्वायर को ऐड करने का प्रोसेस है ना, इसी को बोलते हैं इंटीग्रेशन. तो डेरिवेटिव में क्या करना है आपको, स्मॉल स्क्वायर सिलेक्ट करने हैं, वेयर एज इंटीग्रेशन में क्या करना है आपको, इन स्क्वायर्स को कंबाइंड करना. इज इट क्लियर? डेरिवेटिव इंटीग्रेशन समझा क्यों करते हैं? सर डेरिवेटिव में सिर्फ एक ही ऑब्जेक्ट लेना, एक ही शेप लेना है ना, और इंटीग्रेशन में तो सेम शेप ज्यादा लेना है. हाँ, ज्यादा लेके ऐड करना है, सिर्फ लेना नहीं है, ऐड करना है. गेटिंग माय पॉइंट? ओके, सो दिस इज नथिंग बट डेरिवेटिव. तो अभी इंटीग्रेशन थोड़ा उड़ने देते हैं, वी आर नॉट गोना टॉक अबाउट इंटीग्रेशन, लेट्स टॉक अबाउट डिफरेंशिएशन फर्स्ट. ओके, वंस वी अंडरस्टैंड डिफरेंशिएशन देन वी विल मूव ऑन टू सम्स. तो डिफरेंशिएशन में क्या करना है देखते हैं, किधर गया डिफरेंशिएशन. I'm going to give some last warnings to some people like Kanak, Priyanka, Bushra, Sakshi. After that, I will start removing you. If you like, pura ek lecture ek hi session mein hone wala hai. Ye aaj main math integration sikha raha tha, to uske concepts. Okay. कैलकुलस के बारे में बात करते हैं. कैलकुलस क्या होता है? कैलकुलस इंक्लूड्स यूज ऑफ डिफरेंशिएशन, दैट इज डेरिवेटिव एंड इंटीग्रेशन टू फाइंड अननोन क्वांटिटीज. तो अगर आपको अननोन क्वांटिटीज फाइंड आउट करने हैं तो आप कैलकुलस यूज करते हो. कैलकुलस इज लाइक ए बंडल दैट इंक्लूड्स डिफरेंशिएशन, दैट इंक्लूड्स इंटीग्रेशन. ओके, अभी फॉर एग्जाम्पल अगर आपको रैंडम शेप का एरिया फाइंड आउट करना है तो आप कैलकुलस के ऊपर रिलाई करते हो. ओके, selecting a smaller region inside okay Sakshi. So selecting a smaller region inside total object is known as differentiation. Aur isko likhte kaise dekho, d by dx of bracket mein kuch terms aane wala hai. Okay, this d by dx is pronounced as differentiating with respect to x, differentiating with respect to x. And if you see d by dt, it is pronounced as differentiating with respect to t. Okay, integration kya hota hai, adding all these smaller regions combined to get total value of unknown quantity. And how do we represent it? You write like this. ये जो सांप जैसा दिख रहा है ना, this one, this is integration का symbol. जैसे into का multiplication का symbol x होता है, similarly integration has this symbol. And integration में आप देखोगे ना तो dx आता है. क्यों? क्योंकि integration करना है तो पहले derivative करना जरूरी है. Without derivative, integration cannot exist. But vice versa can be possible. समझे मैं क्या बोल रहा हूँ? तो विदाउट इंटीग्रेशन डेरिवेटिव, हाँ बोल, विदाउट डेरिवेटिव इंटीग्रेशन कैन नॉट एग्जिस्ट.
बट इंटीग्रेशन सॉरी बट डेरिवेटिव कैन एग्जिस्ट विदाउट इंटीग्रेशन. तो डेरिवेटिव अकेला आ सकता है बट इंटीग्रेशन अगर आना है तो उसके पहले आपको डेरिवेटिव इज कंपलसरी. नेक्स्ट ये देखो कैसे प्रोनाउंस कर, का साइन क्या था ये उसका नाम नहीं है कुछ, ये वाला साइन. अच्छा और डेरिवेटिव का कोई साइन नहीं है? d by dx. ओके सर. ओके सो d by dx d by dt ये रिप्रेजेंटेशन है उसका. तो ये हो जाएगा इंटीग्रेशन dt दैट इज इंटीग्रेटिंग विद रिस्पेक्ट टू t. ओके यहां पे क्या बोला, इंटीग्रेशन कांट एग्जिस्ट विदाउट डिफरेंशिएशन. नेक्स्ट इंटीग्रेशन एंड डेरिवेटिव आर अपोजिट टू ईच अदर. मतलब जो आप इंटीग्रेशन में करते हो उसका एग्जैक्ट अपोजिट डेरिवेटिव में होता है. ओके बस आपके लिए इतना जानना इंपॉर्टेंट है. अभी पढ़ते हैं कुछ फॉर्मूलेस. लेट्स बिगिन. पहला फॉर्मूला जो मेरे दिमाग में आ रहा है ना वो ये है. एक्सक्यूज मी सर. बोलना सर. आप लास्ट का जब इंटीग्रेशन करा रहे थे तब मैं डिस्कनेक्ट हो गई. कुछ नहीं, इंटीग्रेशन का सिंबल बता रहा था मैं. इंटीग्रेशन, अरे यार फिर मेरे को वो दूसरा मैं भूल गया. या ये देख, इंटीग्रेशन का सिंबल कुछ इस तरह से दिखता है एंड इट इज ब्रैकेट डी एक्स ब्रैकेट डी टी. ओके तो अगर ब्रैकेट डी एक्स है तो क्या बोलते हैं इसको, इंटीग्रेटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स. सिमिलरली ब्रैकेट डी टू डी टी को क्या बोलेंगे, इंटीग्रेटिंग विथ रिस्पेक्ट टू टी. पलक निर्लजा नेहा मानसी प्लीज डोंट मी रिपीट माई सेल्फ. कनक तेरा वीडियो आउटपुट नहीं आ रहा है. हाँ सर, वो ब्रैकेट के आगे क्या है? डी एक्स डेरिवेटिव का टर्म, सिंबल इंटीग्रेशन का. इसको इसी को बोलते हैं इंटीग्रेटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, इंटीग्रेटिंग विथ रिस्पेक्ट टू टी. नाउ इज इट क्लियर? सर तो इंटीग्रेटिंग उसके बाद जो दो ब्रैकेट्स बन रहे हैं फिर वो क्या है सर? उसमें टर्म आएगा, मैं बताता हूँ ना, रुक नहीं. ओके सर सॉल्व करते हैं. जैसे यहाँ पे ब्रैकेट है ना, इसके अंदर कुछ तो आएगा. ओके पहला फॉर्मूला जो मुझे लगने वाला है, मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला है इज दिस. अगर समझो आपके पास कोई कॉन्स्टेंट टर्म, ओके एंड यू आर टेकिंग डेरिवेटिव ऑफ दैट कॉन्स्टेंट टर्म. फॉर एग्जाम्पल 5 इज अ नंबर एंड इट्स नॉट गोना चेंज, करेक्ट? And since 5 is a number and it's not gonna change, its derivative will be equals to 0. तो याद रखोगे क्या, किसी भी constant का derivative 0 होता है. तो आपको ये formulas as it is रट्टा करें. Let's talk about one more formula. d by dx of 6.67 into 10 raised to minus 11. What is this? Have you seen this number before? इट इज यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट, करेक्ट? सो दिस पर्टिक्यूलर जी का वैल्यू क्या होता है जो मैंने लिखा अभी, इस ये कॉन्स्टेंट वैल्यू है सो इट्स नॉट गोना फ्लक्चुएट. सो अगर ये कॉन्स्टेंट हुआ तो कॉन्स्टेंट का डेरिवेटिव होता है जीरो. एज इजी एज दैट, आपको सिर्फ फॉर्मूला फॉलो करना है. लेट्स टेक बोल हाँ, मैंने मेरे पास है ना लिस्ट, मैंने सब लिखा है, डोंट वरी यू विल गेट. सो दिस इज द फर्स्ट फॉर्मूला एंड दीज आर एग्जांपल्स. सेकंड फॉर्मूला, अगर समझो आपके पास डी बाई डी एक्स, अच्छा कांस्टेंट को ना के भी रिप्रेजेंट करते हैं. तो समझो आपके पास के एक्स करके एक टर्म आया. नाउ सिर्फ कांस्टेंट नहीं दिया है आपको, सिर्फ कांस्टेंट नहीं दिया, आप कांस्टेंट के साथ आपके पास एक्स का टर्म भी है. तो ऐसे केस में आप कांस्टेंट को बाहर लेके जाओगे. व्हाट यू आर गोना डू, यू आर गोना टेक कांस्टेंट आउटसाइड. लिया आपने के को आउटसाइड और अंदर वाला जो टर्म है उसको सॉल्व करोगे. सॉल्व कैसे करना है वी विल सी. कांस्टेंट अगर अकेला आता है, जैसे यहाँ पे देखो 5, यहाँ पे देखो 6.67, तो आप उसको जीरो कर दोगे, उसका डेरिवेटिव जीरो है. बट अगर यही कांस्टेंट इफ इट कम्स लाइक दिस डी बाय dx of 5x. So you are gonna take 5 common, या फिर बाहर, and then you are gonna write d by dx of x. Is it clear? Second formula समझा? Sir, second वाला फिर से समझा. अगर समझ तेरे पास constant है और constant के साथ x का term है तो constant का term बाहर आता है, आया बाहर, और अंदर आगे का जो है वो बचा हुआ रहता है.
यहाँ पे देख 5x में 5 बाहर आया, अभी क्लियर? हाँ सर। ओके नेक्स्ट वन, यू गाइस आर गिविंग मी एंगर, मतलब लाइक एंगर इश्यूज। थर्ड वन, इतना बोलने के बाद भी आप कैमरा ऑन नहीं कर रहे। आई एम एक्सट्रीमली सॉरी अगर आपको गुस्सा है, बाद में जो मैं एक्शन करूंगा उसके ऊपर। डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स रेस टू एन, वॉट इज एक्स रेस टू एन का फॉर्मूला? एक्स रेस टू एन का मतलब क्या होता है? अभी कोई भी एक एग्जाम्पल लेते हैं, ओके? लाइक फॉर एग्जाम्पल डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स स्क्वायर, आपको ना फॉर्मेट समझना है। एक्स स्क्वायर एक्स एन, सिमिलैरिटीज दिखी? कैन यू सी सिमिलैरिटीज? यस सर। अभी देखो आगे कैसे सॉल्व करोगे इसको। सो डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स रेस टू एन इज एक्चुअली एन एक्स एन माइनस, व्हाट इज द फॉर्मूला? एन एक्स एन माइनस। सो दिस इज द आंसर। ओके सो यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर थिंग। एक्स रेस टू एन क्या होगा? एन एक्स एन माइनस। क्या वो कैसे आया? अच्छा कैन यू टेल मी बडी हाउ व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ ए प्लस बी द होल क्यूब? Okay. Do you know the exact reason how this formula is derived? और याद रखना भी इम्पोर्टेंट नहीं है, वॉट वी रिक्वायर इज ओनली फॉर्मूला। सो देयर इज समथिंग वॉट वी कॉल एज लिमिट। ओके याद है वो लिमिट का सिंबॉल शो किया था, वो लिमिट की मेथड यूज करके ये सारे फॉर्मूलाज डिराइव्ड है। बट हम लोगों को वैसे भी मैथ ज्यादा नहीं पढ़ना है, बिकॉज इट इज नीट मैथ। सो यू आर नॉट गोना गो डीप इनटू हाउ वी गॉट दिस फॉर्मूला। गेटिंग माय पॉइंट? तो अपने को कैसे, जैसे हमने ये फॉर्मूला कैसे रट्टा मारा, अपने को वैसे फॉर्मूलाज रट्टा मारा, बस ऐसा है। प्रूफ है वैसे, बट उसके लिए आपको मुझे पहले कंटिन्यूटी नाम का एक मैथमेटिक्स का चैप्टर सिखाना पड़ेगा। Then I can teach you this. ऐसा। So derivative of x square क्या होता है? N x n minus one, two नीचे आएगा, x two minus. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Two x. क्योंकि two minus one one होता है ना? So you're gonna get one. And after that, it's over. चलो, so you got the overall idea, 2x आपका final answer हो गया। अभी एक और example लेते हैं, same चीज का, okay? So let's take example of d by dx of x cube. दिमाग लगाओ थोड़ा सा, x raise to n का format है, क्या होने वाला है? n x n minus 1, so it is 3x square, हो गया। It's as easy as that. तो ज्यादा कुछ अपने को टेंशन नहीं लेना है, समझ गए? एक और एग्जांपल लेते हैं, बट थोड़ा सा घुमा फिरा के लेता हूँ, ध्यान से सुनना। d by dx of 1 upon x raised to 4. सर ऐसा कुछ सिखाया ही नहीं आपने, कैसे सॉल्व करोगे इसे? सर x raised to 4 को हम ऊपर शिफ्ट कर लेंगे, x raised to minus 4. Very good. So what we are gonna do, x raised to 4 को ऊपर शिफ्ट करेंगे, x raised to minus 4. Now isn't it in the format of x raised to n? So abhi kya ho jayega? N x n minus 1. So that is minus 4 x minus 4 minus 1. So what it will be? Minus 4 x minus 5. Samjha ye kaise kiya maine? Yes. Okay, chalo. Yes, abhi ek aur example lete hain. अगर समझो आपके पास दिया गया है d by dx of
अरे I forgot which example I was about to take. हाँ, 5x square. Okay? So first of all, you need to understand this. Can you see a constant with a variable term? तो आप क्या करते हैं, constant को बाहर लेते हो. हाँ, तो 5 बाहर आया, अंदर क्या बचा? D by dx of x square. X square का derivative क्या होता है? 5. X square मतलब 2 नीचे आएगा ना? So 2x 2 minus 1, 5 2s are 10, answer will be 10x. Slow, slow समझो, एकदम slow जाओ, process को समझो क्या करना है. So आप ऐसे solve कर सकते हैं. Sir, वो बाहर लेने के बाद समझा नहीं. 5 को जब बाहर लिया ना, उसके बाद नहीं समझा. Okay. So let's do d by dx of 5x square. 5 बाहर आया, अंदर क्या बचा? D by dx of x square. D by dx is in the format of x raised to n. So what will it be? Nx n minus 1. D by dx of x square. 2x 2 minus 1, which is 2x. So ye ho jayega 5. X square ka derivative 2x. 5 into 2, 10. This will be 10x. Now is it clear? Haan, sir, ab clear hai. Ki bolo, kya bolo? Agar x ka power 3 hota, to 3x hota. X square, nahi, 3x square hota na phir. Agar samaj x cube hota, to kya hota hai uska derivative? 3x, 3 minus 1, that is 3x square. Clear? Yes. Okay, very good. Sir, बोलो सर, कभी वो पार जीरो हो सकता है, x रेस्ट टू जीरो? हाँ, बट ठीक है, चल करते हैं. जैसे तू बोल रही है कि सर डेरिवेटिव ऑफ x रेस्ट टू जीरो लो, बट एनीथिंग रेस्ट टू जीरो इज नथिंग बट 1. सो दिस विल इनडायरेक्टली बिकम d बाय dx ऑफ 1. व्हाट इज 1? अ नंबर. नंबर मतलब कांस्टेंट. कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है? जीरो. जीरो. अच्छा चलो एक और टर्म पढ़ते, एक और फॉर्मूला पढ़ते, एक और सिंपल सी ट्रिक. डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स. ओके, सो एक्स इज जस्ट, क्या बोलते हैं एक्स, क्या बोलते हैं हम लोग एक्स? नॉर्मल सिंपली एक्स है. अभी फिर एक्स के ऊपर क्या आएगा? पावर. पावर वन. एनीथिंग रेस टू वन इज दैट थिंग ओनली ना. तो एक्स रेस टू वन आया. अभी एक्स रेस टू वन का डेरिवेटिव क्या होता है? वन एक्स वन माइनस वन. सो दैट विल बी एक्स रेस टू जीरो ना, एंड एक्स रेस टू जीरो इज वन. जीरो. अरे कैसा, अभी तो बोला एक्स रेस टू जीरो वन होता है इधर ऊपर, तो एक्स रेस टू जीरो क्या होने वाला है? वन होने वाला है. नाउ इज इट क्लियर? अरे कुछ भी ले लेना, एक्स रेस टू टेन होगा तो कर करके बता क्या होगा. सॉल्व कर, ओरली सॉल्व कर. एक्स रेस टू टेन का डेरिवेटिव क्या होगा बता? एक्स रेस टू नाइन आएगा ना. हाँ, और बाजू में टेन आएगा उसको कौन बोलेगा? टेन एक्स रेस टू नाइन. टेन एक्स रेस टू नाइन. जुहेर, लास्ट वार्निंग फॉर यू. 10x raised to 9. Yes, correct. Absolutely correct. And ये जो जिनके ब्लैक स्क्रीन दिख रहा है ना, उनको भी लास्ट वार्निंग. सर, सर मेरा है ना कैमरा का वो जो वायर है ना वो बिगड़ गया, तो अगर हाथ रखते हैं ना तो ही दिखता है. कौन सा? तू लैपटॉप पे बैठी है? हाँ, वेबकैम है. इसलिए तो. मानसी का नेटवर्क प्रॉब्लम है पेरेंट्स को. अभी तो मैं नहीं ले नहीं सकता, आप पहले बताना चाहिए. अभी कैसे ले लूं? सर ये x raised to 11 वाला नहीं समझा. कौन सा है? अरे x raised to 11 थोड़ी है वो, x raised to 1 है. x raised to n. अरे तुम लोग कंपेयर क्यों नहीं कर पा रहे हो? x raised to n का होता है तो बता क्या हो जाएगा? n x n minus 1. So that will be 1 x 1 minus 1, which is nothing but 1x0. अभी क्लियर?
यस सर। ओके साक्षी रिजॉइन करो। अच्छा रुको, ये हो गया तो इसका मतलब एक शॉर्टकट फॉर्मूला हम लोग यूज कर सकते हैं ना कि किसी भी टर्म का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू दैट टर्म इज वन ओनली। सो व्हाट इफ वी डू dy अपॉन dy, मतलब y का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू y, व्हाट विल इट बी? अभी तो देखा ना x का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x क्या था, 1। तो y का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू y क्या होगा? 1। वेरी गुड, लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट फॉर्मूला नाउ। अगर समझो आपको कुछ ऐसा दिया है d by dt of t raised to 5, इसका आंसर बताओ क्या होगा? 5t raised to 4। देखा अभी आप ओरल मतलब मन में ही करने लग गए कैलकुलेशन, दैट्स अ वेरी गुड थिंग। लेट्स ट्राई टू सॉल्व अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन का डेरिवेटिव। मान के चलो आपको ये सॉल्व करना d by dx of x square minus 5x plus 6। So what you are gonna do, आप d by dx से हर एक टर्म को मल्टीप्लाई कर दो। तो d by dx अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होगा, d by dx of x square फिर माइनस d by dx of 5x plus d by dx of 6। It's like opening of the bracket. ओके अभी x square is in the term of x raised to n, तो इसका डेरिवेटिव हो जाएगा 2x minus, इसमें से 5 दिख रहा है, 5 कांस्टेंट है, डेरिवेटिव के बाहर आएगा 5 dx upon dx plus 6 पूरा का पूरा कांस्टेंट है, प्योर कांस्टेंट, तो उसका डेरिवेटिव 0। सो व्हाट वी आर गोना गेट, वी आर गोना गेट 2x minus 5 dx dx कैंसिल, सो व्हाट डू वी गेट, 2x minus 5 as our final answer. Okay, ये होता है आपका derivative. Square नहीं लेंगे सर उसका? क्यों? 2 minus 1 क्या होता है बता? सर मुझे वो first step से नहीं समझा, 2x raised to 2 minus 1 से। सर वो 2x. dx upon dx कैसे आया वो नहीं समझा। d by dx of kx बराबर, k क्या है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट टर्म को हम बाहर लेते हैं, अंदर क्या बचता है, तो अभी यहाँ पे 5 क्या है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट टर्म को बाहर लिया, लिया अंदर क्या बचा, dx by dx। नाउ इज इट क्लियर? ओके सर। व्हाट अबाउट यू सर? आई डिड अंडरस्टैंड द 2x पार्ट, 2x raised to 2 minus 1। ओके डियर डियर डियर, तुम लोग ना बहुत सिंपल चीज में कंफ्यूज हो रहे हो। मेरे को बता ये x square कौन से फॉर्मेट में है? x raised to x n? Raised to n. What is derivative of x raised to n बता मुझे? nx n minus 1। हाँ तो अभी इसको कंपेयर कर x square के साथ, अभी इसका डेरिवेटिव बता। 2x raised to 1। हाँ तो वही तो मैं लिखा था, फिर तुझे डाउट कैसे आया? Getting it? So then where the d went then? Means for the 5x part you multiply, but here the d and dx. Because I have not taken derivative over here ना, मैंने यहाँ पे derivative किधर लिया था? Derivative में dx by dx करने के बाद next step में किया, यहाँ पे solve किया मैंने derivative, dx by dx 1 होता है। Tell me buddy, if I do 3 into 2, I write it as into 6 or only 6? Only 6. So your into will go because you have performed that operation, correct? Over here, I have solved it, d by dx x square. Solve kiya na? So fir main d by dx use kyu karunga? But over here, I have just taken pi outside. I have not solved dx by dx yet. In the next step, I have solved it. That is why now it is gone. Getting it? हाँ सर, dx upon dx 1 होता है तो minus 5 into 1 minus 5। हाँ तो मतलब मैंने मैंने ये वाले स्टेप में इसको सॉल्व ही नहीं किया। अच्छा, you want me to solve directly, I'll show you directly। x square का कैसे होता है solving, 2x 2 minus 1, 5 constant है, constant बाहर आएगा minus 5, then यहाँ पे rough में सॉल्व करते हैं, derivative of x with respect to x is 1, constant का derivative 0, now you can write it as 2x minus 5,
बट अगर ये चीज मैंने डायरेक्टली ऐसे रफ में लिख के बताई होती तो यू वुड नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड. दैट इज व्हाई मैंने एक स्टेप एक्स्ट्रा लिखा, मैंने dx by dx का स्टेप इधर ही लिखा एंड देन आई सॉल्व एट द बॉटम. नाउ इज इट क्लियर? यस सर, थैंक यू. ओके, वेरी गुड, वेरी गुड. चलो नेक्स्ट कंसेप्ट पढ़ेंगे अभी. हाँ, नेक्स्ट फॉर्मूला. अरे आप एक ट्राई करोगे क्या एग्जांपल? डू यू वांट टू ट्राई? ग्रुप में सेंड करना है बट. एंड अगर ग्रुप में सेंड करते वक्त कैमरा ऑफ हो गया सेंड करते वक्त तो नो इश्यू. हाँ सर, मैं आपको सॉल्व कर दूंगा, चलेगा यहाँ पे ज़ूम पे चैट. हाँ फाइनल आंसर चलेगा. व्हाट्सएप ग्रुप दूसरे फोन में? हाँ हाँ, नो प्रॉब्लम. ये सॉल्व कर दो, ये 8 है. ओके, तो तू फाइनल आंसर भेज दे मेरे को ज्योति का, जो भी तेरे को फाइनल आ रहा है वो प्राइवेट पे सेंड. तू भी आयुषा प्राइवेट पे भेजना है. मुस्कान, योर कैमरा शुड बी ऑन. नौशीन, योर कैमरा शुड बी ऑन. इसको ट्राई करो, अटेंड करो, आपको सॉल्व होता है क्या देखो. आप ना जितने एग्जाम्पल सॉल्व करोगे ना यू विल बिकम एक्सपर्ट्स, देन आपको ऐसा लगेगा कि मुझे ना स्टेप्स लिखने की जरूरत ही नहीं है. एंड एंट्रेंस में हम लोग वैसे ही सॉल्व करते हैं. यस शुभम, करेक्ट आंसर. इफ यू कैन सेंड इट ऑन व्हाट्सएप प्लीज डू सो, ग्रुप में भेज दीजिए आप. अक्षय ने भेज भी दिया, वाह वाह. अक्षय मिस्टेक है उसमें, घाई किया तूने, चेक कर क्या मिस्टेक है. ये किसने भेजा मुझे? सेकंड वन. ना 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 पूजा बड़ी, वो ना एक्स आएगा ही नहीं तेरा, क्योंकि हम लोग किसके रिस्पेक्ट में सॉल्व कर रहे हैं. सर मेरा आंसर देखो ना सर, सॉल्व करके ग्रुप में इसका सॉल्यूशन भेजना है. हाँ भेजो ना, भेजो भेजो. अद्रिता करेक्ट आंसर, मानव करेक्ट आंसर, पूजा हम लोग ना एक्स को नहीं देखेंगे, हम लोग क्या कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू टी सॉल्व कर रहे हैं, तो आंसर टी आएगा करेक्ट. फिर उसके बाद माइनस साइन नहीं आना चाहिए, माइनस किधर है इधर देख, यहाँ पे प्लस है ना, सो इट शुड बी प्लस. अल्फिया करेक्ट आंसर नहीं है, तूने क्या किया देख, एंड वाले एट का तूने क्या लिया डेरिवेटिव, एट इज जस्ट अ नंबर, उसका डेरिवेटिव क्या आना चाहिए, जीरो. यही मिस्टेक इसने भी किया है, मैंने, अक्षय ने. हाँ रेबिका, व्हाई डिडंट यू रिमूव दैट एट बड़ी, 8 का डेरिवेटिव, 8 इज अ कांस्टेंट राइट, व्हाट इज कांस्टेंट का डेरिवेटिव? एक्सक्यूज मी सर, बोलो. पूजा करेक्ट है. सर आप मेरा चैट में देखो ना, मुस्कान करेक्ट है, आयुष इनकरेक्ट है, मुस्कान करेक्ट है, पूजा करेक्ट है,
रेबेका डिड यू अंडरस्टूड योर मिस्टेक डिड यू अंडरस्टैंड अरे तूने 8 जो लिखा है 8 क्या है प्योर नंबर है नंबर मतलब कांस्टेंट कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है जीरो जीरो तो तूने क्या लिखा है तूने 8 ही लिखा है ओके सर जस्ट करेक्ट ओके वेरी गुड गाइस वेरी गुड सर मेरा कैसे इनकरेक्ट है तूने तूने भी 8 को 13 कर दिया है ना 5 प्लस 8 13 कर दिया 8 आना ही नहीं चाहिए आगे ये किसने भेजा है ये जिसने भी भेजा है उसने 2 नीचे नहीं लिया है देखो लास्ट वाला किसने भेजा मेरा नाम नहीं आ रहा स्माइली सर मैं हां तो उसमें उसमें देखना इसमें तूने 2 नीचे नहीं लिखा है कनक सेम मिस्टेक फ्रॉम योर साइड सो यू आर नॉट रिटन 2 इनटू करना है मतलब 3 इनटू 2 करना है हां हां तो 2 नीचे आएगा ना एंड में डेरिवेटिव होता है 2t 5 बाहर आएगा t का डेरिवेटिव होता है 1 और 8 पूरा कांस्टेंट है उसका डेरिवेटिव 0 देखो मैंने क्या किया 3 बाहर लिया फिर t स्क्वायर का डेरिवेटिव लिखा दिस इज इन द फॉर्मेट ऑफ x रेस टू n तो x रेस टू n का डेरिवेटिव क्या होता है nx n minus 1 सिमिलरली t स्क्वायर का डेरिवेटिव हो जाएगा 2t 2 minus 1 तो वही 2t मैंने यहां पे सब्स्टिट्यूट किया है देन आपने 5 बाहर लिखा t का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू t 1 8 कांस्टेंट है कांस्टेंट का डेरिवेटिव 0 तो यहाँ पे आपने जीरो नहीं किया बहुत सारे लोगों ने आर यू गेटिंग माय पॉइंट समझा समझा तो ये गलती नहीं करनी है तो आपको आंसर मिल जाएगा 60 + 5 एंड वी आर डन चलो आई होप आपको ये लॉजिक क्लियर हुआ है कैसे सॉल्व करते हैं क्वाड्रेटिक का सर बोलो ये लास्ट का टर्म जीरो है उसको मतलब लिखना जरूरी नहीं है ना मतलब फाइनल आंसर में मेंशन करना कुछ नहीं मैंने किधर लिखा है प्लस जीरो जस्ट आपको समझने के लिए मैं तो होता तो डायरेक्टली 60 + 5 लिखता सी हाउ आई सॉल्व दिस डेरिवेटिव ना देखो मेरा माइंड कैसे वर्क होता है जब भी मैं ये देखता हूँ ना डेरिवेटिव है मैं ना डायरेक्ट फाइनल आंसर लिखता आई विल शो यू थ्री बाहर आया टी स्क्वायर का डेरिवेटिव 2t तो मैं डायरेक्टली लिखता हूँ 60 ओके देन 5 कॉन्स्टेंट है बाहर आया टी का डेरिवेटिव 1 मैं लिखता हूँ 5 8 का डेरिवेटिव 0 So my final answer is 60 + 5. मतलब मैंने क्या किया मैंने आधे से ज्यादा कैलकुलेशन माइंड में किया नाउ इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर यू एट दिस स्टेज आई टोटली एग्री आई डोंट वॉन्ट यू टू डू इट लाइक दैट आई वॉन्ट यू टू लर्न द प्रोसेस आई वॉन्ट यू टू बिकम एक्सपर्ट इन इट एंड देन यू कैन डू इट लाइक दिस बिकॉज वी हैव ओनली 1 मिनट टू सॉल्व 1 क्वेश्चन इन नीट राइट सो अपने को वो 1 मिनट में जितना टाइम बचा सकते हो हार्ड क्वेश्चन के लिए उतना बेटर है सो यू कैन रिलाई ऑन दिस मेथड बट ओनली आफ्टर प्रैक्टिस आराम से हो जाएगा एक और बार बट थोड़ा धीरे धीरे ठीक है मैंने क्या किया मैं मन में कैलकुलेशन करता हूँ 3t² तो 3t² में 3 कांस्टेंट है t स्क्वायर का डेरिवेटिव मेरे दिमाग में हो जाता है 2t 2 - 1 2t 2t ओके सो दिस इज 2t फिर प्लस 5 कांस्टेंट है बाहर आया t का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू t इसका तो 1 आता है तो ये 1 हो गया 8 तो 0 है 0 लिखूंगा ही नहीं तो फाइनल आंसर विल बी 3 2 60 + 5 ऐसे दिमाग लगाना है वन मोर एग्जांपल ठीक है इफ यू आर हंग्री फॉर एग्जांपल आई एम डेफिनेटली गोना गिव यू लेट्स सॉल्व दिस एग्जांपल d/dt ऑफ t³ - 5t² + 8t + 7 डू इट अरे इसको सुलोचना में इसको पूछना पड़ेगा उसने ज्वाइन किया ठीक है आपका वॉइस अटक रहा मानसी तूने ज्वाइन किया क्या
शिवांशी आर यू देयर इन लेक्चर? ना ना साक्षी, इतना इजी थोड़ी सॉल्व होगा वो, इतने जल्दी नहीं. नेहा विशा का आपका कैमरा ब्लैक क्यों है? जुएर अभी तेरा नंबर है, बहुत बार बोलने के बाद भी यू आर कंटिन्यूअसली टर्निंग ऑफ द कैमरा. सेम फॉर नौशीन. यस रियली थिंक दैट आई डोंट नोटिस. आई एम वॉचिंग यू, आई एम नॉट वॉचिंग माई स्क्रीन ओवर देयर. मेरे को मेरे पास दूसरा स्क्रीन है. सर यू हैव पोस्टेड द प्रीवियस लेक्चर ऑन YouTube. ये मे बी मेरे को याद नहीं आ रहा है. मतलब सर प्रीतेश सर को देते हैं ना सेंड वो करके. आई डोंट नो बट मे बी. अरे डियर मुस्कान, मेरे को एक बात बता. हम लोग टी के टर्म्स में सॉल्व कर रहे हैं तो तेरा एक्स के टर्म्स में आएगा ही नहीं, करेक्ट? हाँ सर, वो गलती से. सॉरी. हाँ फिर ठीक है, कोई बात नहीं, चलो. तो हाँ चेक कर रहा हूँ, रुको. हाँ ना पूजा, फर्स्ट टाइम रॉन्ग है तेरा. सर वो आंसर राइट है. एक मिनट एक मिनट, मेरे को देखने दो. अब भी जस्ट मैंने ओपन किया. अक्षय करेक्ट आंसर. वारी इनकरेक्ट आंसर. फर्स्ट टर्म रॉन्ग है तेरा, सेकंड टर्म भी रॉन्ग है. यू आर फॉरगेटिंग अबाउट द कॉन्स्टेंट्स, जो नंबर्स बाहर आते हैं वो. मानव यस दी आर एब्सोल्युटली करेक्ट. मुस्कान आंसर इज करेक्ट. नहीं नहीं नहीं, सेकेंड टर्म रॉन्ग है. टी किधर गया तेरा उसके अंदर का? रॉन्ग. पूजा रॉन्ग. सर फाल्गुनी करेक्ट है. बोलो. सर मैंने चैट बॉक्स में भेजा है आंसर. कौन बोला ये? प्रियंका. यस करेक्ट आंसर प्रियंका. सर फर्स्ट टर्म में क्या मिस्टेक है? फर्स्ट टर्म अभी बता, मैं सॉली करके बताता हूँ ना आपको. साक्षी करेक्ट आंसर. देखो आपका पहला टर्म टी क्यूब है. टी क्यूब मतलब एक्स रेस टू एन है. एक्स रेस टू एन का डेरिवेटिव क्या होता है? एन एक्स एन माइनस वन. तो दैट वुड बी थ्री टी थ्री माइनस वन. मुझे बताओ तुमने थ्री किधर खाया? अभी समझा मिस्टेक? अभी भी नहीं समझा? अरे मैं ऑडिबल नहीं है क्या? She is not responding. Guys, am I audible? Audible हो सर आप? Yes sir. Yes sir. Okay, तो ये 3t square हो गया. Then ये 5 constant है बराबर, तो minus 5 बाहर आएगा. t square का कितना आता है derivative? अभी कितने बार देखा? 2t लिखा. फिर 8 कांस्टेंट है, कांस्टेंट बाहर आया. उसके बाद टी का डेरिवेटिव 1. 7 प्योर कांस्टेंट है, प्योर कांस्टेंट का डेरिवेटिव 0. सो दिस विल बी 3t स्क्वायर माइनस 5 2s आर 10t प्लस 8. इज इट क्लियर नाउ? यस सर. किसी को स्टेप बाय स्टेप चाहिए क्या? No, sir. Okay, चलो फिर कंटिन्यू करते हैं. पूजा मिस्टेक समझा तेरा? Yes. Okay. रेबेका आंसर नहीं भेजा तूने? सर किसी ने ना चैट पे यस लिखा. सर आई हैव सेंट. ओके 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 ओके. तो चलो धीरे धीरे तो आपको थोड़े बहुत लॉजिक वाली चीजें समझ रही है. No problem with this. चलो next formulas पढ़े. इतने formula नहीं है, और भी है formulas. Okay? Turn on the cameras. किसके cameras बंद है? Once this formula is over, let us now study another formula. That is derivative of sine. Okay,
साइन का डेरिवेटिव कॉस आता है. क्या बोला? साइन का डेरिवेटिव कॉस आता है. सो इफ यू हैव साइन के एक्स, उसका डेरिवेटिव होता है कॉस के एक्स. बट जो भी साइन के अंदर एक्स के साथ एक्स्ट्रा टर्म है, दैट इज ओवर हियर इट इज के, करेक्ट? सो वी आर गोना मल्टीप्लाई दैट के आउटसाइड. सो व्हाट वी आर गोना गेट, साइन के एक्स का डेरिवेटिव इज के कॉस के एक्स. ओके दृष्टि, वीडियो ऑन. साइन का डेरिवेटिव कॉस. ओके, साइन का डेरिवेटिव क्या होता है? कॉस. और के जो है वो बाहर मल्टीप्लाई हो जाता है. हो गया नेक्स्ट कंसेप्ट अभी? या यू कैन कीप इट ऑफ फॉर 2 मिनट्स, नो प्रॉब्लम. जस्ट नेक्स्ट. अच्छा तो अभी एग्जांपल्स देखते हैं. साइन फाई टी का डेरिवेटिव क्या होता है? देखो साइन का डेरिवेटिव कॉस, मैंने कॉस लिखा. देखो तो साइन फाई टी एज इट इज कॉस फाई टी आया, बट ये जो 5 है वो बाहर मल्टीप्लाई होता है. इस रूल का एक नाम है. आप वैसे भी बहुत सारे लोग मैथ्स छोड़ने वाले हो गए मेरे ख्याल से, सो इसीलिए मैं इस रूल का नाम आपको बता के रखता हूँ जस्ट फॉर नॉलेज. दिस रूल इज नोन एज चेन रूल. क्या करते हो आप चेन रूल में? जो भी एक्स के साथ एक्स्ट्रा टर्म है उसको बाहर मल्टीप्लाई करते हैं ओवर. साइन 3x लिया, समझो आप क्या लिया, साइन 3x. तो आपको डेरिवेटिव निकालना है साइन 3x का. पहले दिमाग में आएगा साइन का डेरिवेटिव कॉस होता है, साइन का डेरिवेटिव कॉस होता है, साइन का डेरिवेटिव कॉस होता है. तो आप लिखोगे कॉस 3x और उसके साथ जो भी है ना ये 3 वो बाहर मल्टीप्लाई. सो इवन इफ यू हैव अ डिफिकल्ट एग्जाम्पल, लेट से यू हैव डी बाई डी एक्स ऑफ साइन माइनस 5x, तो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, तेरा बेसिक क्लियर है. सो व्हाट यू आर गोना डू, साइन का डेरिवेटिव कॉस माइनस 5x, और ये जो माइनस 5 है इनसाइड वो क्या होगा, बाहर मल्टीप्लाई होगा. सो वी गेट माइनस 5 कॉस माइनस 5x. ओके, तो बाहर लिखेंगे तो उसमें x नहीं लेंगे बाहर. नहीं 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 नहीं, सिर्फ x के साथ जो टर्म है वो, दैट इज ओनली माइनस 5. ओके चलो नेक्स्ट वाला फॉर्मूला है. बोलो सर, यू वी वोंट गेट एनी नंबर ऑन x एनी पार. नो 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 जी, वी डोंट नीड, बिकॉज़ वी आर सॉल्विंग विद रिस्पेक्ट टू x ना, सो दैट इज व्हाई. तो अपने पास x है तो अपने को x के टर्म्स में ही आंसर मिलेगा. इट्स नॉट लाइक दैट. So if you are, see, let's do a fun example, okay? They are giving you d by dx of sine 30, okay? Now you can see that sine ke inside there is no extra term. In fact, what is value of sine 30, dear? Kitna hota hai, aap batao sine 30 ka value, sab batao. What is the value of sine? 1 by 2, yes, it is half. And 1 by 2 is what? Constant, right? And constant ka derivative kya hota hai? Zero. तो अगर साइन के अंदर कोई नंबर आया लाइक 30 एंगल, सो यू विल बेसिकली गेट अ कांस्टेंट वैल्यू, और कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो होता है. तो जब तक एक्स नहीं आएगा ना अंदर, तब तक यू वोंट गेट आंसर इन कॉस, यू विल डायरेक्टली गेट आंसर एज जीरो. लॉजिक अगर साइन का वैल्यू साइन 40 ऐसा ले दो, साइन 40 दिया है तो भी साइन 40 का एंगल होगा ना कैलसी पे, तेरे को मिलेगा. Maybe it is 0.62 something. Still it is a number, right? So uska derivative kya hoga? Zero. Sir, sine plus 5x diya to cos ke pehle negative hi pakdenge na? Kaise? Nahi. Sine 5x hai. Barabar. Sun. Sine 5x hai. Sine ka derivative cos 5x. Likha? Phir x ke saath kya multiply ho raha hai? 5 na? So tu minus 5 kyun multiply karega? मैंने रूल क्या बोला, जो भी एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है वही तेरे को मल्टीप्लाई करना है. सो 5 करेगा अगर sin plus 5 दी है, sorry, plus 5x दी है. हाँ तो ये तो वही है ना भाई, प्लस 5 ही है. प्लस 5 मतलब, अच्छा वो प्लस लिखा नहीं तो चलता है. अच्छा ठीक है, नहीं है ओके, ऐसा बोल रहे. वी डोंट हैव टू राइट प्लस. ओके बीच बीच में ना कुछ लोग ऐसे बाहर जाके आ रहे, टच मार के आ रहे. ओके और आप जो ये टच मार के आ रहे हो ना, मेरे को पता है आप दूसरे ऐप देख रहे हो. कनक तेरे को भी मैंने बाहर निकाला था ना, फिर ये क्यों ज्वाइन नहीं हो पा रही है? मानसी एक मिनट, लेट मी गो.
देखो आप ना पहले ही पेरेंट्स से क्लियर करवा लो यार जो भी है परमिशन। मेरे को मानसी को रिमूव करने के बाद उसने पेरेंट्स को बताया, मतलब सुलोचना ने उसको बताया पेरेंट्स ने उसके, तो अभी वो इन नहीं हो पा रही है एंड आई एम ऑल्सो फीलिंग बैड क्योंकि, बट मैं क्या कर सकता हूँ, अभी मेरे को पूरा मीटिंग एंड करना पड़ा तो रिकॉर्डिंग जाएगा फिर, ये इशू है। पर सर लिंक से तो हो जाते हैं ना ज्वाइन से निकालने के बाद भी? नहीं, एक बार गलती से हो जाता है, वो तेरे फोन चेंज करेगा तो हो जाएगा। हाँ सर डिवाइस चेंज कर सकते हैं। शी इज सेइंग कि इट डजंट डिवाइस। हाँ बोल। ये क्या था वो साइन 40 वाला, फिर से बताओ ना आप। ठीक है तेरे को क्या चाहिए, साइन 40 चाहिए कि साइन 40x चाहिए वो बता। सर x ले लो ज्यादा अच्छा होगा। नहीं नहीं x के बारे में हम सोचते ही नहीं, x तो डेंजर चीज है। ओके तो साइन 40x है। ओके तो अभी इसमें से 40 और x है ना, तो साइन का डेरिवेटिव क्या होता है cos, सो यू विल राइट इट एज cos 40x एंड आफ्टर दैट x के साथ क्या है 40, सो यू विल मल्टीप्लाई दैट 40 आउटसाइड। नाउ इज इट ओके? बट अगर समझ सिर्फ साइन 40 दिया, नाउ ओनली साइन 40 का वैल्यू इट इज मे बी 0.6, बट देन 0.6 इज अ नंबर राइट, सो नंबर का डेरिवेटिव इज 0। व्हाट माय पॉइंट इज, अगर आपके पास x का टर्म है ना तभी आप डेरिवेटिव कर पाओगे ना, अदरवाइज आंसर 0 आएगा। नाउ इज इट ओके? सर मतलब अगर x नहीं हुआ तो cos नहीं लिखेंगे बाद में? क्यों लिखेगी, अरे cos की जरूरत ही नहीं ना, क्योंकि साइन 40 का आंसर 0.6 है एंड 0.6 इज जस्ट लाइक अ नंबर constant, और constant का derivative क्या है? Zero. Now is it okay? Sir, excuse me sir. बोलना. Sir, वो derivative वैसे भी zero ही आएगा ना, तो direct नहीं लिख देने का ना zero, क्योंकि कभी-कभी पता नहीं चलता है कि sin 40 क्या है, तो मतलब नहीं, फिर से बताना प्लीज। नहीं नहीं मतलब अभी साइन 40 अगर पता नहीं होगा किसी को क्या है, और ऐसे भी आंसर तो जीरो ही आने वाला है ना, तो डायरेक्ट जीरो लिखने का। मैं तो जीरो, मेरे को किधर पता है वो 0.6 है, मैंने तो ठोका है, तो कैसे पे सॉल्व करेगी कुछ और आएगा। यू डोंट हैव टू राइट इट, तो डायरेक्टली जीरो लिख सकती है, तो जस्ट मैंने एक एग्जाम्पल देने के लिए, नहीं तो इनको नहीं समझेगा ना बाकी लोगों को कि इट्स अ नंबर, दैट इज व्हाई आई हैव इंट्रोड्यूस्ड अ रैंडम नंबर। यस तो ये हो गया। अभी cos का फॉर्मूला देखो सर, इफ x square would be there then x square would be there, ठीक है मेरे को, तो आप हायर लेवल में जा रहे हो, ठीक है। साइन x square अगर है, इसका डेरिवेटिव क्या होता है पता है, तो इट वुड बी साइन का डेरिवेटिव cos, दैट इज cos x square, और फिर ये जो x square है ना उसका डेरिवेटिव मल्टीप्लाई करना है। x square का डेरिवेटिव क्या होता है 2x, तो ये हो जाएगा 2x cos x square, बट यहाँ पे खत्म नहीं होगा। 2x का डेरिवेटिव क्या होता है, ये जो 2x आ रहा है उसका डेरिवेटिव क्या होता है 2, तो आपको उसको मल्टीप्लाई करना है। तो आप तब तक मल्टीप्लाई करते जाओगे जब तक x का वैल्यू 1 नहीं हो जाता। ये हायर लेवल है, अपने को नहीं चाहिए, बट जस्ट आई हैव गिव यू आइडिया। सो द फाइनल आंसर विल बी 4x cos x square। नाउ इज इट ओके? मतलब इसी को चेन रूल बोलते हैं एक्चुअली, तो हम लोग डेरिवेटिव लेते जाते हैं जब तक x एलिमिनेट नहीं होता। सर आगे तो पढ़ेंगे ना ये कि नहीं? हाँ नहीं, जरूरत ही नहीं है, नीट स्टूडेंट हो ना, जरूरत अगर आगे पढ़ेंगे तो मैं तेरे को बताता ना ये कंसेप्ट, मैं क्यों छोड़ दूँ सर। ओके ठीक है, तो ये हो गया आपका साइन का वैल्यू। अभी कॉस देखो, कॉस तो कॉस का कैसे होता है देखो, कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन होता है, कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन। तो अगर समझो यू राइट इट लाइक दिस, d by dx of cos kx, so cos का क्या होगा माइनस साइन kx, एंड k जो है ना अंदर वो मल्टीप्लाई होगा बाहर, सो दैट विल बी माइनस k साइन kx हो गया। ओके एग्जाम्पल, या फिर ऐसे शॉर्टकट याद रखो, साइन का डेरिवेटिव cos, cos का डेरिवेटिव माइनस साइन, साइन का डेरिवेटिव cos, cos का डेरिवेटिव माइनस साइन। एक एग्जाम्पल लेते हैं, d by dx of cos 3x, तो cos का डेरिवेटिव क्या होता है माइनस साइन 3x, और k क्या है 3, सो यू आर गोना मल्टीप्लाई इट, सो यू आर गोना गेट माइनस 3 साइन 3x हो गया। और अगर सर cos माइनस 3x रहेगा तो फिर प्लस हो जाएगा ना वो? हाँ, तो अगर समझ cos माइनस 3x हो गया बराबर,
तो आप क्या करोगे, कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन, तो पहले वो लिखते हैं माइनस साइन माइनस थ्री एक्स, ओके, एंड देन ये जो माइनस थ्री है वो बाहर मल्टीप्लाई होगा, माइनस ऑफ माइनस, माइनस ऑफ माइनस विल बी प्लस, सो यू गेट प्लस थ्री साइन माइनस थ्री एक्स। एक्चुअल फॉर्मूला में माइनस ही है बट वो माइनस ऑफ माइनस है इसीलिए प्लस हो गया, इज इट क्लियर? हाँ सर, आधा मैथ्स ही है, आधा मैथ्स, थोड़ा मतलब मैथ्स का ही टॉपिक सिखा रहा हो तो मैथ्स ही होगा ना। आगे तो प्रियंका, श्रेया कैमरा ऑन करो, हो गया ये कंसेप्ट? सर इसका एग्जांपल दे दो ना एक, हाँ एक करेंगे ना, एक कंबाइंड एग्जांपल करेंगे, टेंशन मत लो, थोड़े बहुत और फॉर्मूलास करते फिर एक ऐसा बड़ा सा बड़ा एग्जांपल करेंगे। अभी ये वाला फॉर्मूला देख, दिस वन e raise to kx, this e over here is actually exponential। अभी मिस मानसी को बोलो थोड़ा रेस्ट करो और यूट्यूब पे देखो वीडियो, ठीक है सर। एंड साक्षी को वॉइस क्लियर नहीं आ रहा, हाँ साक्षी की बात नहीं है, मिस का मैसेज आया था तो वीडियो ऑफ रखेगी वो। हाँ आई फील रियली सॉरी फॉर हर मानसी एक्चुअली, बट उसने पेरेंट्स को थोड़ा पहले फोन करने को बोला होता ना अच्छा हो जाता, ठीक है। क्या बोल रहे हैं हम लोग? सर ई रेस टू के, हाँ ये ई, अच्छा आपने पाई के बारे में सुना है? हाँ सर, हाँ उसका वैल्यू क्या होता है? What is the value of 22/7 or 3. something na 3.14 just like that pi we have another number known as e, jaise pi kaise hota hai endless number actually it has some value, similarly e ka kuch value hai and that e ka value is actually 2.738 blah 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 aisa hai। तो इट्स ऑल्सो अ नंबर दैट एक्चुअली हैज सम इम्पोर्टेंट सिग्निफिकेंस, जैसे पाई देखो ना हर जगह पे आता है मैथ्स में, वैसे ई भी आता है। आई विल गिव यू वन लाइव एग्जांपल, आपको पता है जब कोविड के रिसेंट केसेस चालू हुए थे, मतलब लाइक दो पेशेंट पुणे में मिले, इधर एक मिला, ऐसे चलता था और हम लोग डरते थे, फिर धीरे धीरे पता चला कि कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा है, बहुत ज्यादा केसेस हो रहे हैं, है ना, मतलब फटाफट केसेस बढ़ रहे, थाउजेंड लैक्स ऐसे जाना yes, लगा। तो वो जो ग्राफ बनाऊंगा ना मैं, अगर समझो ग्राफ, तो ये समझो यहाँ पे ऑन योर वाई एक्सिस यू हैव नंबर ऑफ केसेस एंड ऑन योर एक्स एक्सिस यू हैव डेज, मतलब डेज में, तो पहले दिन में सिर्फ दो लोग मिले, फिर उसके बाद और बढ़ गए, फिर उसके बाद और बढ़ गए, फिर उसके बाद और बढ़ गए, फिर उसके बाद और बढ़ गए और, तो ये जो ग्राफ मिलता है ना आपको ऐसे टाइप का ग्राफ, ये वाला जो ग्राफ मिला, इस ग्राफ को बोलते हैं एक्सपोनेंशियल ग्राफ। ऐसा आपने न्यूज चैनल में वगैरह देखा है क्या ये ग्राफ? अभी दिखाया नहीं है सर। ओके मतलब नहीं देखा तो कहीं ना कहीं और देखोगे ऐसा वाला, कोरोना है बिकम यस, ट्रेडिंग ऐप में देखा, ट्रेडिंग ऐप में यस, ट्रेडिंग ऐप में देखो कैसे ग्राफ दिखता है ऐसे। तो ये एक्सपोनेंशियल, कॉमर्स वाले इस ई को बहुत यूज करते हैं साइंस वालों से ज्यादा। आपको पता है वो इंटरेस्ट होता है कंपाउंड इंटरेस्ट, वो कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने के लिए ना बैंक वाले ये ई फंक्शन का यूज करते। My point is just that कि E एक important parameter है जिसको बोलते हैं exponential, exponential। अभी अगर इस exponential को मतलब समझो आपके पास d by dx of e raised to kx है, okay क्या है d by dx of e raised to kx, तो इसका derivative क्या आता है पता है? मैं इसको ऐसे याद रखता हूँ कि E का कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता, that is ये जो E है वो as it is बाहर आता है। तो अगर समझो हम d by dx of e raise to kx कर रहे हैं, तो e raise to kx का कोई भी बाल बाका नहीं करता, तो you will get it as it is and also we have k with it, तो k बाहर आएगा, तो k e kx is the value। Let's take some example, example से चीजें इजी हो जाती है। उसका वैल्यू तो बता, एग्जैक्ट वैल्यू 2.738 बोला ना मैंने e का ना, पूरा वैल्यू मेरे को खुद नहीं पता, जैसे पाइक के पता है एक इनफाइनाइट नंबर है, वैसे ई भी इनफाइनाइट नंबर है। सो सर कितना है? 738, हां 738 समथिंग है। ओके 738 728 कुछ कंफ्यूजन है बट वो वैसे ही टाइप का है। अच्छा 2.7 समथिंग है,
तो 2.7381 हाँ वही अच्छा तो d by dx है ना. अभी अगर एक एग्जांपल लेते समझो आपके पास है डेरिवेटिव ऑफ चलो x x बहुत हो गया टाइम के टर्म्स में लेते हैं. सो d by dt ऑफ e raise to 5t है. तो आप कैसे देखोगे e का कोई बाल बाका नहीं कर सकता. सो यू गोना राइट इट एज e raise to 5t. आफ्टर दैट ये जो 5 है वो बाहर आएगा. सो वी आर गोना गेट 5 e raise to 5t. डन समझा ये कांसेप्ट. फ्रैक्शन में आएगा तो अरे कोई बात नहीं ना. अरे मैं बोल रहा हूँ तेरे का कॉन्सेप्ट सेम रहना चाहिए. 2/3 टी है बराबर सेम 2/3 टी आएगा और 2/3 क्या होगा नीचे मल्टीप्लाई होगा. नाउ इज इट क्लियर. हाँ बस हो गया. फिर लास्ट वाला फॉर्मूला लास्ट वाला टर्म और इसके बाद एक लंबे लंबे क्वेश्चन सॉल्व करके एंट्रांस में घुसेंगे. जो भी आज सीख रहे हैं उसके ऊपर एंट्रेंस में क्वेश्चन करेंगे. ओके सो द फॉर्मूला इज दिस वन. एक मिनट ना. चलो d by dx of log e x log e का नाम नहीं समझा. e is known as exponential. सर नहीं नहीं वो फॉर्मूला वाला पार्ट नहीं समझा मेरा. थोड़ा माइक का थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था. e raise to kx है समझ इसका डेरिवेटिव. तो e raise to kx का डेरिवेटिव e raise to kx ही आता है. इट डजंट चेंज. ओके इसका कोई बाल बाका नहीं करता. एंड आफ्टर दैट ये जो k है दैट कांस्टेंट इज मल्टीप्लाइड. नाउ इज इट ओके. ओके सर आप समझ गए. वेरी गुड. अभी ये जो log है ना log टू द बेस t इट इज आल्सो टर्म्ड एज नेचुरल log. इसको हम बोलते हैं नेचुरल log. ओके और अभी नेचुरल log का डेरिवेटिव होता है 1/x. डायरेक्टली याद रखना है 1/x. और इसका कोई एग्जाम्पल नहीं है क्योंकि एक सिंपल फंक्शन है ना. लॉग एक्स का एग्जाम्पल डेरिवेटिव होता है 1/x. ये देखो ये हुआ आपका लास्ट फॉर्मूला. चलो पढ़े कुछ फॉर्मूलास पढ़े सर. 6-7 सर सर ये लास्ट वाला समझा नहीं एक बार और. देख ये लॉग है ना लॉग ये एक फंक्शन है. जैसे ई कैसे एक्सपोनेंशियल फंक्शन है उसी तरह से लॉग ई इज अ फंक्शन नोन एज नेचुरल लॉग. log e को शॉर्टकट में ln ऐसे भी लिखते हैं. ln दिस एंड दिस इज वन एंड द सेम. इसका डेरिवेटिव 1/x है. कैसे आया एज आई ऑलरेडी सेड बिकॉज वी आर नॉट गोना गो डीप इनटू द फॉर्मूलास. हम लोग डायरेक्टली क्या करेंगे इनको याद करेंगे. ओके और नॉट. चलो सर ये log का एक सिंगल एग्जांपल दे दो ना एक बार. हाँ देखता हूँ मैं तेरे को. अगर समझ d/dt of log exponential t हुआ तो आंसर हो जाएगा 1/t. ओके वैसे मतलब और कोई एग्जांपल है ही नहीं उसका. नंबर है ही नहीं उसका. कांस्टेंट ही नहीं है ना सर तो इसलिए. हाँ उसमें कांस्टेंट का सवाल ही नहीं आता. ओके सर वापस एक्सप्लेन करना. क्या एक्सप्लेन करूं मैं आपको लॉग वाला. अरे लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या सिखाया मैंने 1/x. तो लॉग टी का डेरिवेटिव क्या होगा 1/t. कंपेयर करना सीखो ना. कंपेयर करो. कंपेयर अभी समझा कि नहीं. ओके चलो नहीं फिर भी नहीं समझा. सर लॉग का शॉर्ट फॉर्म क्या होता है. ln. ये देख नोट्स में देने वाला हूँ टेंशन ना ले. ln होता है. सर एक बार शॉर्ट में 6th और 7th वाला फिर से बता देना. देख e raise to kx आया ना तो e का कोई बाल बाका नहीं करता तो तू e का e ही लिखेगी. बट k मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि वो k ऊपर है ना x के साथ तो k बाहर मल्टीप्लाई करेंगे. अगर समझ log x आया
तो log x का होता है 1 अपॉन x. इज इट क्लियर? फॉर्मूलाज है तुम लोग, फॉर्मूलाज मतलब व्हाई आर यू गोइंग लाइक ट्राइंग टू फाइंड लॉजिक इन द फॉर्मूलाज. मैं बोल रहा हूँ अगर log x का डेरिवेटिव 1 बाय x है तो यू हैव टू रिमेम्बर इट एज अ फॉर्मूला. log x का डेरिवेटिव 1 बाय x. क्यों? क्योंकि सर ने बोला. नहीं, एक्चुअली देयर इज लॉजिक बिहाइंड इट, बट एज आई सेड अपन मैथ्स में इतना फोकस नहीं करने वाले. अपना गोल क्या है, अपना बैच कौन सा है वो देखो. ओके चलो लेट्स ट्राई टू सॉल्व सम एग्जांपल. एक मैं सॉल्व करेगा, एक आप करोगे. ओके सर, वेरिएबल में हमेशा टी और एक्स ही आएगा? वेरिएबल में ऐसा कुछ नहीं है, वाई जेड तेरे को जो चाहिए वो ले ले लेटर. अच्छा ओके सर, हां थैंक यू, वेलकम. चलो एक एग्जांपल मैं सॉल्व करता हूँ. ब्रिसिला, विच ऐप यू आर यूजिंग? स्नैपचैट, इंस्टाग्राम? कब से यूज कर रही है? तेरे को क्या लगता है मेरा ध्यान नहीं है? चलो लेट्स सॉल्व डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स स्क्वायर. एक मैं सॉल्व कर देता हूँ. सो लेट्स सॉल्व इट एज 3x³ - sin 2x प्लस ई रेस टू माइनस 4x. ओके फिर माइनस 8 प्लस लॉग टू द बेस. अब तो क्या हो गया, उसमें क्या है? तेरे को कंसेप्ट समझ गया तो कुछ फर्क नहीं पड़ता. ओके चलो लेट्स बिगिन. क्या करे, स्टेप बाय स्टेप जाते हैं कि समझेगा आपको अगर मैं मल्टीप्लाई कर देते हैं? किया मल्टीप्लाई, हर टर्म्स के साथ जाएगा वो डी बाई डी एक्स. देखो आप क्या कर रहा हो, जस्ट डी बाई डी एक्स को अंदर डाल रहा हो. ओके फिर देखो क्या हो रहा है, डी बाई डी एक्स ऑफ 8. फिर क्या हो रहा है, डी बाई डी एक्स ऑफ लॉग ई एक्स. क्या ये स्टेप सबको समझा क्या किया मैंने? यस सर. फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, 3 इज अ कांस्टेंट, करेक्ट? सो वी कैन टेक दैट 3 आउटसाइड. सो लेट्स टेक दिस 3 आउटसाइड. देखो मैंने बाहर लिए, ये हो गया आपका पहला स्टेप सॉल्व. अभी तक हुआ नहीं है, जस्ट 3 बाहर लिए. साइन 2x से कुछ नहीं ले सकते तो इसीलिए इसको एज इट इज मैं कॉपी कर रहा हूँ. तो बाकी के टर्म्स तो एज सेम आएंगे सबके सब, तो माइनस डिटो. ओके अभी एक्स क्यूब का डेरिवेटिव क्या होता, 3 ऑलरेडी बाहर था, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव 3x² फिर उसके बाद देखो, यहाँ पे माइनस साइन है, माइनस साइन लिखा. साइन का डेरिवेटिव क्या होता है? कॉस के 3 पॉइंट है सर. नहीं नहीं 3 इनटू है रे. ठीक है अरे समझो ना, अभी आप 11th में चले गए. अभी कॉस, साइन का डेरिवेटिव कॉस, तो साइन का डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस. लिखा उसके बाद क्या होता है, ये जो 2 है वो बाहर मल्टीप्लाई होगा. सो दिस विल बी लाइक दिस. फिर बीच में क्या दिख रहा है, प्लस साइन, लेट्स यूज दैट प्लस. ई आया, ई का कोई बाल बाका नहीं कर सकता, सो दैट मींस यू आर गोना राइट ई एज इट इज. सो ई रेस टू माइनस 4x एज इट इज लिखा. फिर ये जो ई के साथ क्या दिख रहा है आपको, माइनस 4, सो यू गोना राइट माइनस 4 ओवर हियर. यहाँ तक समझा सबको, किसी को डाउट है? नहीं सर. ओके अभी आगे देखो, ये माइनस दिख रहा है, माइनस लिखा. 8 इज जस्ट अ प्योर नंबर, प्योर नंबर का डेरिवेटिव 0. लॉग ई एक्स, इसका डेरिवेटिव, लॉग का डेरिवेटिव 1/8. आ गया ना, और क्या चाहिए तुम लोगों को, डेरिवेटिव समझ गया सर. इसके आगे भी सॉल्व होएगा ना? हाँ वही, 3 3 = 9x² माइनस 2 cos 2x माइनस 4 e raised to माइनस 4x प्लस 1 by x. दिस इज फाइनल आंसर. इजी था? हाँ सर. ओके यस सर. अभी आप करो, अभी देखते हैं इजी लगा आपको तो आप करोगे. अब एक एक नाम पे मैं तो और ऐसा, ये कितने था, 1 2 3 4 5 टर्म्स थे, मैं आपको 10 टर्म का देता हूँ. रुक, मैं जस्ट किडिंग. लेट्स डू डी बाई डी वाई. शुरुआत है सर, अभी शुरुआत है. ओके
बस योर टाइम स्टार्ट्स स्लो जाओ सर कॉस का भी डेरिवेटिव सेम है ना नहीं कॉस का क्या होता है कॉस का क्या होता है माइनस साइन हाँ माइनस साइन अच्छा समझा फिर क्या गंदे गंदे सॉन्ग दे रहे हो सेंड करना है ग्रुप पे ये देखो तो सही क्या किया आपने सर ये टीटा वाने समझा नहीं मैं टीटा कहाँ से आ गया टीटा किधर है मेरे को इधर भी वो पाई है अरे हाँ सर पाई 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 कैसे आ गया मतलब पाई मेरे को डालना था मैंने डाल दिया उसमें क्या है मेरे मन में था मैंने डाल दिया अभी तू सोच कि पाई है क्या फिर उसके बाद तेरे को मिल जाएगा समझा समझा ग्रुप पर भेजे चलो देखते हैं आई गॉट फर्स्ट आंसर एंड सॉल्व इट डायरेक्टली वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड यू गॉट इट यू गॉट इट पहले तो पूजा तूने क्वेश्चन ही रॉन्ग लिखा है पर ठीक है चल मैं दे तूने जो लिखा है उसको सॉल्व करता हूँ नो थर्ड स्टेप रॉन्ग है फोर्थ तो करेक्ट है फिफ्थ भी रॉन्ग है तूने कॉस का डेरिवेटिव पॉजिटिव लिया है कॉस का डेरिवेटिव निगेटिव आता है एंड एक और चीज जब हम लोग डी बाई डी वाई सॉल्व करते हैं तो डी बाई डी वाई चला जाना चाहिए तेरा उधर का उधर ही है देख सर वो पावर तो टाइपिंग करते वक्त आया नहीं है तो थोड़ा ध्यान से देख लेना ओके ठीक करेक्ट है वारी ओके करेक्ट है रमेश एक मिनट रमेश ने एक मिस्टेक किया है एंड एंड वाला स्टेप देख लास्ट वाला टर्म तूने लास्ट वाले में पाई लिखा है कि नहीं है मानो मैंने से कैंसिल किया है तो करेक्ट है ओके रेबेका यू गॉट इट और वो जो 4 इनटू माइनस साइन है ना उसको क्या कर पाता है रेबेका यू हैव टू राइट इट बिफोर 4 बिकॉज़ अदरवाइज इट गिव्स द इंप्रेशन दैट यू हैव रिटन इट लाइक 4 माइनस साइन ओके सो इट शुड लुक लाइक माइनस 4 साइन So, we have to multiply that. Yeah, so we are actually multiplying, na? 4 to multiply ho raha hai na udhar. Okay, sir. No subtraction aapne. Ye tune kisne send kiya mujhe drishti? Sin raised to 4 kaise aa gaya tera? It is sin cos 4, sin 4. Raised to 4 ka to maine formula sikhaya hi nahi. Diksha, ye wrong hai. Aap pi ko na constant ki tarah treat hi nahi kar pa rahe ho. पाई क्या होता है रे पाई कांस्टेंट होता है कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या आना चाहिए जीरो तो आपका कैसे नीचे पाई बच रहा है मेरे को वही नहीं समझ रहा है ज्योति का सेम मिस्टेक यू डिड अगर मैंने आपको सिखाया कि कौन तो पाई उड़ जाएगा ना पाई का जीरो हो जाएगा डेरिवेटिव अभी क्लियर हुआ मेरा आपको देखा क्या मेरा कि रीसेंट करूं
नहीं नहीं चैट पे देख रहा हूँ, आपको चैट पे भेजो। आयुष करेक्ट है तेरा, प्रियंका करेक्ट है तेरा, मनस्वी करेक्ट है तेरा। हाँ सर ये सब एक इक्वेशन के तौर पे आएगा ना आगे। हाँ मैं बता रहा हूँ ना, अभी इसके बाद एंट्रेंस के क्वेश्चन करेंगे, ये तो जस्ट ट्रेलर था, हमने एंट्रेंस के सम स्टार्ट ही नहीं किया, अभी तो कंसेप्ट सिखा रहे हैं तेरे को। देखो y रेस टू 4 का क्या हो जाएगा, देखो धीरे धीरे जाते हैं, y रेस टू 4 होता है x रेस टू n की तरह, 4y4-1, फिर आपका जो 3 है वो कॉन्स्टेंट है वो बाहर आएगा, उसका डेरिवेटिव y का 1, पाई इज इटसेल्फ अ कॉन्स्टेंट दैट इज 3.14, तो उसका डेरिवेटिव आता है 0, माइनस e रेस टू 3x, करेक्ट, e रेस टू 3x का डेरिवेटिव क्या होगा, e रेस टू 3x, उसका कोई भी बाल बाका नहीं करता बट 3 आएगा, कॉस का डेरिवेटिव क्या होता है माइनस साइन 4x, और साथ में 4 मल्टीप्लाई हो गया, तो अब इसको सिंप्लीफाई करो तो ये हो जाएगा 4y³ 3, 0 चला जाएगा, 3 e रेस टू 3x माइनस 4 साइन 4x, जितने लोगों ने ये एंड में लिखा दे गॉट इट एग्जैक्टली करेक्ट। ओके चलो okay, sir. और किसी को डाउट है अभी भी, क्लियर करवा लो। नहीं सर नहीं, खत्म हो गया वो तो, बाकी लोगों को होंगे। ओके वेरी गुड, सेकंड टाइम आया है। ओके पलक ये क्या किया तूने, अभी मैंने जो लिखा है वो देख, माइनस फोर साइन फोर एक्स है, एक्चुअली वाई होना चाहिए, मैंने गलती से एक्स लिखा है, वाई वाई, बट मैंने जो लिखा है वो माइनस फोर, और तूने कैसे लिखा है प्लस फोर माइनस साइन, तो ये कैसे लग रहा है, ये इनटू नहीं लग रहा है, अगर तुझे ऐसे लिखना है देन राइट इट लाइक दिस, फोर फिर सर आपने तो क्वेश्चन ही एक्स दिया फिर। अरे क्वेश्चन में एक्स थोड़ी वाई दिया है ना मैंने, देखो ना सर माइनस ई 3x, अरे वो गलती से हो गया ना, समझ लो ना आप क्या, तुम लोग मैंने भी वही लिख दिया फिर। इसमें कुछ और एग्जांपल्स है, नोट्स में सेंड करूंगा उसमें, जो मैंने लिए नहीं है, ये देखो ये वाले, तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। ओके यू कैन ट्राई दिस एग्जांपल्स, लेट्स बिगिन विद द क्वेश्चन दैट आर बेस्ड ऑन एंट्रेंस। अभी ये सब फालतूगिरी क्यों सिखाया उसका रीजन बताता हूँ, ये सीईटी में आ चुका क्वेश्चन है, सीईटी दे आस्क दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन वन टाइम, तो सीईटी में आया, नीट में थोड़ी आएगा, मैंने ऑलरेडी बोला आपको सीईटी एंड नीट का फिजिक्स सेम लेवल का है। ओके सो इफ अ पार्टिकल इज मूविंग विद अ डिस्प्लेसमेंट एज एक्स इक्वल्स टू 3t² - t + 2, सो दिस इज द डिस्प्लेसमेंट गिवन, then determine velocity of particle at time equals to 3 seconds. So first of all, I'm going to write the given data. What they have provided to me? X. X kitna hai? 3t² - t + 2. What do they want me to calculate? Okay. So they want me to calculate. Palak video on karo. Shreya video on karo. Priyanka video on karo. Priyanka, why are you not turning on the camera? Give me the reason. So, x ka value kya hai? 3t² - t + 2. Abhi, aapko kya find out karna hai, dear? Velocity. Okay, phir, kaise find out karenge? Any formula with velocity and displacement that I taught you? फॉर्मूला से तो आएगा ही नहीं ना, क्योंकि आपके पास दो वैल्यूज थोड़ी है एक्स के, सर लिम डेल्टा टी यूज कर, लिम यूज कर सकते है बराबर, और जब मैं लिम यूज करता हूँ तो पिकाचू का राइचू होता है, याद है dx/dt हो जाता है, ये होता है वेलोसिटी का दूसरा फॉर्मूला। तो अभी देखो आपके पास x का वैल्यू है d/dt, x के जगह क्या लिखोगे 3t² - t + 2, डेरिवेटिव याद आया? यस सर।
हाँ अभी क्या करोगे, कैसे सॉल्व करोगे? डी बाई डी टी हर एक टर्म के साथ जाएगा, सो थ्री टी स्क्वायर माइनस डी बाई डी टी ऑफ टी प्लस डी बाई डी टी ऑफ टू, थ्री टी स्क्वायर में से थ्री बाहर आएगा, टी स्क्वायर का डेरिवेटिव टू टी, टी का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी वन, टू कॉन्स्टेंट है, कॉन्स्टेंट का डेरिवेटिव जीरो, थ्री टू जा सिक्स, वी गेट सिक्सटी माइनस वन एज आंसर ऑफ वेलोसिटी। बट अपने को वेलोसिटी कौन से टाइम पे चाहिए? थ्री सेकेंड के लिए, सो वॉट वी आर गोना पुट फॉर टाइम इक्वल्स टू थ्री सेकेंड, सो अवर वेलोसिटी विल बी सिक्स इंटू थ्री माइनस वन, सो दैट विल बी एटीन माइनस वन, दैट विल बी सेवेंटीन मीटर पर सेकेंड। इज इट क्लियर? सर नहीं समझा। क्या नहीं समझा बता? सर वो फॉर्मूला की बात से समझाओ ना। टाइम पुट कर, चल टाइम में थ्री डाल। सर यहाँ नहीं, पहले से। तुझे डेरिवेटिव नहीं समझा? सर dx आपने d अपॉन dt लिया है। हाँ तो d अपॉन dt डेरिवेटिव है और मैंने x सब्स्टिट्यूट किया है, x तेरे को दिया है। अच्छा ओके सर। अभी समझा? सर वो एक्सप्लेन करो ना। डेरिवेटिव कैसे भूल गई? अभी तो तूने प्रॉपर्ली सॉल्व किया था। सर वो कैलकुलेशन पार्ट में बोल रही हूँ। विच वन? दिस वन, ये वाला एंड वाला? नो सर, फ्रॉम द डी अपॉन डीटी वाला जो आपने फिर मल्टीप्लाई किया था ना वो। लेट्स डू इट। तो क्या करना है आपको? डी बाई डी टी थ्री टी स्क्वायर माइनस टी प्लस टू, डी बाई डी टी हर टर्म के साथ मल्टीप्लाई होगा, सो डी बाई डी टी थ्री टी स्क्वायर डी बाई डी टी ऑफ टी प्लस डी बाई डी टी ऑफ टू। ओके, दिस में से थ्री कॉन्स्टेंट है बाहर आएगा, सो वी विल गेट थ्री। अंदर क्या बचा? डी बाई डी टी ऑफ टी स्क्वायर माइनस टी का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी इज वन, ओके, प्लस डेरिवेटिव ऑफ कॉन्स्टेंट इज जीरो। ओके, तो टी स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है? टू टी माइनस वन, सो दिस विल बी थ्री इंटू टू, दैट इज सिक्सटी माइनस वन। नाउ दे हैव गिवन अस टाइम एज थ्री सेकेंड, सो वॉट वी आर गोना पुट सिक्स, टाइम के जगह तीन डालेंगे माइनस वन, सो सिक्स थ्री इज आर एटीन माइनस वन विच इज सेवेंटीन मीटर पर सेकेंड। Now, समझा सर, ये इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है, इसीलिए देखना एक स्पेसिफिक टाइम पे आया। वारी प्रियंका, व्हाई आर यू नॉट रिस्पोंडिंग यार, आई डोंट लाइक, क्या बोला तूने? व्हाई आर यू नॉट रिस्पोंडिंग? आई एम आस्किंग यू समथिंग। देवांशी वीडियो ऑन, ठीक है, क्लियर हुआ कंसेप्ट? ये कैसे सॉल्व किया सब मैंने? यस सर, यस सर, थैंक यू सो मच सर, वेलकम। सो नहीं, नेक्स्ट सम आपको सॉल्व करना है इसीलिए मैंने पूछा। चलो विल बिगिन विद द नेक्स्ट सम। आप देखो मत अरे यार, ये कॉपी होने तक आपने पूरा छाप लिया, मतलब आंखों में भर लिया। ओके, आई वांट यू टू सॉल्व दिस सम नाउ। ओके, योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। इफ ऑब्जेक्ट हैज वेलोसिटी एज 90 प्लस टी स्क्वायर माइनस टी, डिटरमाइन इट्स एक्सेलरेशन एट टाइम इक्वल्स टू वन सेकेंड। तो ये जो आपको प्रोवाइडेड है वो क्या है? वेलोसिटी। आपको क्या निकालना है? वेलोसिटी, बराबर? यस सर। सोचो कैसे? एक्सेलरेशन इक्वल्स डेल्टा बी अपॉन डेल्टा टी। नहीं, पिकाचू राइचू यूज कर। डेरिवेटिव, हाँ, डीवी बाय डीटी ना, डीएक्स कैसे? डीवी ना, डीवी अपॉन डीटी। हाँ, तो अभी वी पुट करो उसमें, सॉल्व करो।
दृष्टि तेरा भी कैमरा बहुत टाइम ऑफ हो रहा है, मॉर्निंग यू। देवांशी का भी बहुत बार ऑफ हो रहा है बीच बीच। सिंसियरली अटेंड करो लेक्चर और व्हाट्सएप पे स्टेटस में डालो लेक्चर के बीच में। सर 11 मीटर पर सेकेंड तो रिवील करना नहीं है, मैं बताऊंगा ही नहीं 11 करेक्ट है कि नहीं। यस अक्षय करेक्ट आंसर, ज्योति का करेक्ट आंसर। और किसी ने भेजा क्या? Oh no, I haven't seen it. मानो करेक्ट आंसर, सो आई गॉट 3 करेक्ट आंसर। ये लास्ट में किसने भेजा मानव के बाद? वारी करेक्ट आंसर। ओके दृष्टि करेक्ट आंसर। आपको होमवर्क में और क्वेश्चंस होंगे ऐसे? नॉट ओनली दैट, असाइनमेंट में भी सेम होंगे क्वेश्चंस। कैसे डेरिवेटिव 6 है? बाप रे। दीक्षा करेक्ट आंसर, मनस्वी करेक्ट आंसर, शिवम करेक्ट आंसर, रमेश करेक्ट आंसर, पलक करेक्ट आंसर, रमेश फिर से करेक्ट आंसर, और क्या नेहा? नेहा बराबर है, अभी टाइम पुट करना, यू हैव टू पुट टाइम नाउ। सिर्फ डेरिवेटिव नहीं निकालना है, उसके आगे टाइम पुट करना है। पूजा, टी स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है बता? तूने गलत सॉल्व किया है, मैंने ऐसे सिखाया टाइम पुट करने का, बता बड़ी। मैंने अपॉन में टाइम थोड़ी पुट किया था, मैंने कैसे लिखा था? लास्ट वाला सम देख, कैन यू सी दिस सम? यहाँ पे देख, अपॉन में थोड़ी मैंने टाइम पुट किया है, मैंने ट्री को बाहर लिया, मैंने डेरिवेटिव की तरह सॉल्व किया। अल्फिया करेक्ट आंसर, दृशिका करेक्ट आंसर, विशा का करेक्ट आंसर, विशाल करेक्ट आंसर, निधि करेक्ट आंसर। चलो बहुत सारे लोगों को समझ रहा है। कैसे सॉल्व करोगे? देखो पहली बात तो आपके पास वेलोसिटी है, दैट इज 90 प्लस टी स्क्वायर माइनस 8। आपको निकालना है एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन होता है dv बाय dt। ओके सो d बाय dt और बाजू में ब्रैकेट में v आएगा, v को सब्सटीट्यूट करो, सो दैट इज 90 प्लस टी स्क्वायर माइनस 8। देन व्हाट यू आर गोना डू, डी बाय डी टी ऑफ 90 प्लस डी बाय डी टी ऑफ टी स्क्वायर माइनस डी बाय डी टी ऑफ 8। ओके अब इसमें 90 स्क्वायर में देखो 9 कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट डेरिवेटिव के बाहर, अंदर बचेगा डी बाय डी टी प्लस डी बाय डी टी ऑफ टी स्क्वायर ना, तो टी स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है 2t माइनस कांस्टेंट का 0, तो ये हो जाएगा 9 प्लस 2t। अभी ये होना चाहिए एक्सेलरेशन। नाउ सब्स्टिट्यूट टाइम एज 1, सो एक्सेलरेशन विल बी 9 प्लस 2 इनटू 1 व्हिच इज 11 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। नाउ इज दिस कांसेप्ट क्लियर गाइस? यस, वेरी गुड। एक और सॉल्व करना है अपने को, यहाँ पे देखो टेस्ट मारा मैंने। कैलकुलेशन मिस्टेक
Yes, sir. I came to know. I multiplied instead of adding. Okay, Jenny, correct. Determine angular velocity. क्या बोला है? Angular velocity at 2 second. So time दिया है 2. If angular displacement is 20 t square. Sorry, angular and angular confusing कर रहा है. So I'll teach you in the simple way. Imagine an object is traveling along a straight line. We call this motion as rectilinear motion या फिर linear motion या फिर 1D motion. 1D motion में आपका velocity का formula होता है dx by dt. Because v represents velocity and x represents displacement. But now let's talk about circular motion. Okay. So if we are talking about circular motion, then the object is actually traveling in a circle. है ना? ये 2D का part हुआ. Circle में travel कर रहा है. तो जब object 2D में travel करता है, तो उसके पास velocity नहीं होता, dear. उसके पास होता है angular velocity. Which often is represented by this W termed as omega. इसको बोलते हैं omega. W नहीं बोलते, omega. Okay, इस symbol का नाम है. और ये जो x है, वो क्या है? Displacement. Circular में उसको theta बोलते हैं. That is angular displacement. Symbol का फर्क समझो. खाली angular word आने से we have changed the symbol, we have changed the meaning. अभी comparison करते हैं. ये था velocity. लीनियर वाला यहाँ पे होगा एंगुलर वाला. इक्वल साइन यहाँ पे भी होगा इक्वल साइन. क्या है? एक्स है. एक्स के जगह क्या लिखेंगे? थीटा. एंड दिस इज योर फॉर्मूला ओमेगा डी थीटा बाय डी. सो बेसिकली आई हैव यूज लीनियर का फॉर्मूला एंड रिप्लेस्ड इट इन टर्म्स ऑफ एंगुलर का फॉर्मूला. ओके, नाउ आप ये क्यों किया? क्योंकि आपको गिवन में क्या दिया है? आपको एंगुलर डिस्प्लेसमेंट दिया. करेक्ट? क्या दिया आपको? एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. दैट इज गिवन में आपको थीटा दिया है. क्या दिया है थीटा? 20 टी स्क्वायर माइनस 15 टी माइनस 80. और आपको क्या बोल रहे? ओमेगा फाइंड आउट करो. क्या आप कर सकते हो ओमेगा फाइंड आउट अभी? कैन यू डू इट गाइस? सर, डिस्प्लेसमेंट डेल्टा एक्स होता है ना? नहीं, डिस्प्लेसमेंट एक्चुअल में एक्स होता है. और ये जो डी एक्स है, हाँ वही, मतलब टू यू कुड से डी जो है डी बाई डी टी ये ऑपरेटर है. तो लाइक डिस्प्लेसमेंट का डेरिवेटिव मतलब वेलोसिटी. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? नो सर. इसमें एक्स डिस्प्लेसमेंट है और ये जो डी बाई डी टी है वो डेरिवेटिव है. तो मैं बोल रहा हूं कि डेरिवेटिव ऑफ डिस्प्लेसमेंट इज वेलोसिटी. नाउ ओके? यस सर. सो सर, पोजीशन आल्सो इज एक्स देन? या आई नो दैट, बट कैसे होता है कि डिस्प्लेसमेंट जो है ना, ये डेल्टा एक्स अपॉन डेल्टा टी, वो जब मॉडिफाई होता है तो वो डी एक्स बाई डी टी में हो जाता है. तो डेल्टा एक्स बाई डेल्टा टी में हम लोग ऐसे ही बोलते हैं, चेंज ऑफ एक्स मतलब पोजिशन, समझा? और चेंज ऑफ पोजीशन ये डिस्प्लेसमेंट होता है. बट जब भी हम लोग लिमिट यूज करते हैं ना, तो उसका फॉर्मेटिंग चेंज हो जाता है, इसलिए उसको ऐसे बोलना पड़ता है लिमिट यूज करने के बाद. ओके सर, थैंक यू, वेलकम. ये ओमेगा निकालो बाबा, डी थीटा बाय डी टी. आई ऑलरेडी गॉट करेक्ट आंसर फ्रॉम ज्योतिका. सर बोल. सर आई वाज डिस्कनेक्टेड, सो व्हाट डू आई आल्सो वाज डिस्कनेक्टेड. देखो, क्वेश्चन में हम लोगों को एंगुलर डिस्प्लेसमेंट दिया है जिसको थीटा से डिनोट करते हैं, और एंगुलर वेलोसिटी निकालना है जिसको ओमेगा से फाइंड आउट करते हैं. अपना वी का फॉर्मूला होता है डी एक्स बाई डी टी, ओमेगा का फॉर्मूला है डी थीटा बाई डी टी. कैसे? वी लीनियर वेलोसिटी, ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी, एक्स लीनियर डिस्प्लेसमेंट, थीटा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. तो आपको ओमेगा मिलता है डी थीटा बाई डी टी. अभी थीटा गिवन है, ये थीटा यूज करो और ओमेगा फाइंड आउट करो. सर, पिछले क्वेश्चन का आंसर क्या था? पिछले क्वेश्चन का 11 था. ओके सर. सर एक बार क्वेश्चन समझा दो ना, क्योंकि मैं उस जब सॉल्यूशन हो रहा था पिछले क्वेश्चन का, तभी से डिस्कनेक्ट हो गया था. ओके, कौन सा वाला? वो क्वेश्चन, वो उसका सॉल्यूशन बताओ कि ये नया क्वेश्चन बताओ. सर नया क्वेश्चन समझा दो. क्वेश्चन में बोला है कि एंगुलर वेलोसिटी फाइंड आउट करना, दैट इज व्हाई ओमेगा फाइंड आउट करना है.
when the angular displacement is given as theta, so theta आपको दिया है और omega find out करना है. It's like same question that I solved earlier. आपके पास x दिया है और आपको v निकालना है. तो मैंने formula क्या use किया, dx by dt. तो अभी क्या formula use करना है, omega d theta by dt. अभी clear हुआ? Okay. और theta तेरे को given है, तो theta put करना है. Jyotika, I already told you that your answer is correct. Why are you sending me again and again? I'm still gonna say correct only. Sir, thoda upar karo na question topic aapka. Akshay correct. Drishti correct. Vari correct. Or okay, actually Drishti ne pehle ek bataya tha. Muskan incorrect answer. Sir, take in a 2 second. Time 2 lena hai na. अच्छा, वो आपने बहुत लोगों ने यूनिट नहीं लिखा, बिकॉज एक्चुअली यूनिट मीटर पर सेकंड है ही नहीं इसका, इवन दो इट इज वेलोसिटी है, इसका यूनिट होता है रेडियन पर सेकंड, रेड पर सेकंड. कैसे सॉल्व करोगे आप? तो ये जो डी बाई डी टी दिख रहा है उसके आगे थीटा डालोगे, 20t² माइनस 15t माइनस 80. अभी डेरीवेटिव ले लो. अभी जिसको नॉर्मल समझा है ना वो डायरेक्ट डेरीवेटिव ले सकते हैं. लाइक जैसे मेरे को अभी समझ रहा है कि 20t² का 2 तो ये 40t हो जाएगा माइनस 15. तो जिसको मतलब लाइक समझ गया डेरिवेटिव, दैट पर्सन कैन. रेडियस नहीं यार शुभम, इट्स रेडियन, RADIAN, या फिर रैड पर सेकंड बोलते हैं. ओके, समझा ये डेरिवेटिव कैसे आया इसका? यस सर. ओके पूजा, क्लियर? वेरी गुड. यस सर, वो सम मिस्टेक्स गाइडलाइन हो गया था. क्या बोल रही है? पहले जो मिस्टेक था वो सब गाइडलाइन कर दिया था, स्टेप फॉलो नहीं किया था. ठीक है. अच्छा सर, जब ऐसे सब थीटा और ये सब साइन आएंगे तो यूनिट क्या रहेगा लास्ट में आंसर का? वो डिपेंड होता है. अभी एक थीटा क्या होता है, रेडियन सेकंड, तो रेडियन पर सेकंड इसका यूनिट हो गया. तो टाइम अगर आप डालोगे 2, तो 40 × 2 माइनस 15, सो दैट इज 80 माइनस 15, सो दैट इज 65. सो आंसर इज 65 रेडियन पर सेकेंड. समझा? ऐसे तो रेडियन क्यों? क्योंकि थीटा का यूनिट रेडियन है. सर, इन द प्रीवियस सम इट द यूनिट वाज मीटर पर सेकंड स्क्वायर ना? या, बिकॉज़ इट वाज एक्सेलरेशन, करेक्ट? यस सर. ओके, थैंक यू सर. एक और क्वेश्चन करेंगे इसके आगे. देखो, मैंने होमवर्क में बहुत सारे क्वेश्चंस दिए हैं आपको डेरिवेटिव के. तो एक 1, 2, 3, 4 दिए है, 5, 6. आपको अगर और सम्स चाहिए डेरिवेटिव में तो आई ऑल्सो हैव फ्यू सम्स इन डेरिवेटिव, बट वो टेक्स्ट बुक के अंदर है. जाने दो, इतने ही सफिशिएंट है. इतने सम सॉल्व करोगे तो भी आपको फायदा ही होने वाला है. ओके अच्छा, ये देखो, ये वाले क्वेश्चन में एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा निकालना है और आपको ओमेगा दिया है, तो कौन सा फॉर्मूला दिमाग में आएगा आपको? अल्फा निकालना है, ओमेगा दिया है, कंपेयर इट विद द लीनियर फॉर्मूलाज. लीनियर मतलब अल्फा एंगुलर एक्सेलरेशन, लीनियर मतलब ए, ओमेगा लीनियर एंगुलर वेलोसिटी, लीनियर मतलब बी. तो अगर समझो मुझे नॉर्मल एक्सेलरेशन निकालना है और v दिया है, तो फॉर्मूला कौन सा आता है दिमाग में? dv/dt. शाबाश, तो a dv/dt दिमाग में आया. तो अल्फा क्या होगा बताओ अभी? dw/dt. अल्फा एक्सेलरेशन है ना? हाँ, एंगुलर. d एंगुलर वेलोसिटी अपॉन dt. ओमेगा बोलना भाई. आपका वो वाला कांसेप्ट हो गया सर. ओमेगा. हाँ, कौन सा वाला कांसेप्ट हो गया? अरे वो ओमेगा वाला, वो मेरा फोन डेड हो गया था, मम्मी का फोन से अभी लॉगिन. यस, खत्म, टाटा, बाय बाय ना. व्हाट आई डिड ना, मैंने ओमेगा को डी थीटा बाय डीटी लिया. सी, यू नो द नॉर्मल फॉर्मूला ऑफ वेलोसिटी, दैट इज डीएक्स बाय डीटी, करेक्ट? तो उसी को कंपेयर कर. वी मतलब लीनियर, ओमेगा मतलब एंगुलर, एक्स मतलब लीनियर, थीटा मतलब एंगुलर. ओके, सो थीटा अपने को प्रोवाइडेड है, मैंने लिखा डी बाई डी टी, आई हैव टेकन डेरिवेटिव टू गेट द फाइनल आंसर.
किसका डेड हुआ था अभी, समझा तुझे क्या किया मैंने वहां पे? हाँ हाँ सर। ओके वेरी गुड, चलो एक और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, अभी यूएसएस से करेंगे। लेट मी कॉपी दिस पेजेस टू योर नोट्स। सर ये नोट्स आप सेंड कर रहे हो ग्रुप पे? यस, इफ यू डोंट वांट देन आई वोंट सेंड यू। नो सर आई वांट। इसी में होमवर्क भी है तो होमवर्क इसी का करो, बाकी असाइनमेंट तो मैं देने वाला हूँ, तो असाइनमेंट में सेपरेट होगा और असाइनमेंट क्लासरूम में ही सेंड होगा ताकि कोई किसी का कॉपी ना कर सके। आई वांट एवरीवन टू ट्राई ऑन। हां क्या बोलते हैं, कौन से बेसिस पे ये अभी जो आज कांसेप्ट सिखाया ना उसी के लेवल पे एंट्रेंस के क्वेश्चन। अभी और मैं वैरायटी थोड़ा करने वाला हूँ, टेंशन ना लो, और वैरायटी करेंगे। सॉरी सर आपने मुझे किक किया था क्या? नहीं, नाम बता दे रहा। आयुष पता नहीं। नहीं नहीं तो वो डिवाइस में मैं कनेक्ट नहीं हो पा रहा था तो फिर दूसरा डिवाइस दिया। तो किया होगा फिर, मेरे को याद नहीं। नहीं नहीं रे, तेरे तो तूने तो बताया था ना। हाँ सर वही। तो क्यों करूँगा किक, अगर हुआ होगा तो गलती से हुआ होगा, देन एक्सप्लेन रिसर्च। हाँ ओके सर। ओके सर बोलता है। चलो ये मैंने पेजेस पेस्ट कर दिए, कुछ और क्वेश्चन सॉल्व किए जाए। ओके तो एक क्वेश्चन ऐसा है, ध्यान से सुनना। इफ डिस्प्लेसमेंट गिवन इज 90 स्क्वायर माइनस 60 प्लस 8, फाइंड आउट वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल when acceleration is zero. क्या फर्क है देखा क्वेश्चन में, यहाँ पे आपको टाइम नहीं दिया, डायरेक्टली बोला एक्सेलरेशन जब जीरो होगा तब वेलोसिटी फाइंड आउट करो। दे आर नॉट आस्किंग यू टू फाइंड आउट एक्सेलरेशन, नॉट एट ऑल, दे आर आस्किंग यू टू फाइंड आउट वेलोसिटी ओनली। तो कौन सा फॉर्मूला क्लिक होता है आपको एक्स और वेलोसिटी का? Velocity is equal to displacement upon time. V equals to dx upon t, dt. डायरेक्ट ऐसे बोलो ना अभी, dx dt अभी क्या है यार अभी? V equals to dx upon dt. Okay? So I'm gonna write it like this. D by dt. I'm gonna put x का value as 90 square minus 60 plus 8. Okay? See guys, अभी यहाँ पे ना 90 square है, करेक्ट? डायरेक्टली सॉल्व करूँ अभी? Are you adapted to this situation? फटाफट कर देते हैं फिर इसको। नौशीन, हाँ पलक, अर्चिता ऑन करो कैमरा। ओके अभी देखो ये 90 स्क्वायर है बराबर, 9 बाहर आएगा, t स्क्वायर का डेरिवेटिव 2t, माइनस 6 बाहर आएगा, t का डेरिवेटिव 1, 8 का डेरिवेटिव 0, एक अपने को सीखना था, तो ये हो जाएगा क्या 18 माइनस 6, ओके अभी एक्चुअली ना ये सॉल्व नहीं होगा बेटा, थोड़ा मॉडिफिकेशन करने दो क्वेश्चन में, अदरवाइज क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। हाँ अभी ठीक है, तो मैंने क्या किया इधर क्यूब कर दिया, इधर स्क्वायर कर दिया। ओके नाउ सी, तो इधर क्यूब है इधर स्क्वायर है, अभी मॉडिफिकेशन हो जाएगा फिर। तो इसमें से 9 क्या है बाहर आएगा, सो आई एम गोना टेक 9 आउटसाइड। टी क्यूब का डेरिवेटिव बताओ जरा, 3t स्क्वायर, वेरी गुड। माइनस 6 बाहर आया, टी स्क्वायर का डेरिवेटिव 2t, 8 का डेरिवेटिव तो 0 है। अभी देखो तो ये हो जाएगा 9 3 जा 27 टी स्क्वायर माइनस 12t। ओके ये होता है आपका वैल्यू ऑफ वेलोसिटी, बट ऑप्शंस देखोगे ना आप तो ऑप्शंस में वैल्यूज कुछ और ही है, लाइक नंबर्स में है, like 32, 15, something like that. तो हम लोग लटक गए ना। हम लोग एक एक ऑप्शन लेंगे और उसको d substitute करेंगे, आ जाएगा आंसर। कैसे substitute करेगा, मतलब उसका क्या लेगा तू? Derivative. Options का नहीं रे। Time ही किधर पता है? सर अभी इसको acceleration के formula
में सब्स्टिट्यूट करेंगे एक, वेरी गुड वेरी गुड, क्योंकि अपने को एक्सेलरेशन जीरो बोला है. सो व्हाट आई कैन ट्राई इज दैट आई कैन पुट इसको वी को एज एक्सेलरेशन का फॉर्मूला. सो व्हाट इज गोना हैपन, एक्सेलरेशन विल बी डीवी बाय डीटी, है ना. तो एक्सेलरेशन डीवी बाय डीटी है, तो ये हो जाएगा डी बाय डीटी ऑफ वेलोसिटी, दैट इज 27t² माइनस 12t. हो गया, समझा मैंने क्या किया? हाँ सर समझा. यस सर. ओके, 27 बार ले लो, t स्क्वायर का डेरिवेटिव 2t, 2t माइनस 12, क्योंकि t का डेरिवेटिव 1 होता है. एंड एक्सेलरेशन कितना बोला आप? 0. सो राइटिंग इट एज 0. देन व्हाट आई एम गोना डू, 27 टू जा 54t, और जो माइनस 12 है वो इधर आके प्लस हो जाएगा, बराबर. सो योर टाइम विल बी 12/54, विच इज पता नहीं यार, सॉरी कैलकुलेशन गंदा आ रहा है, बट वी कैन सॉल्व इट. आई थिंक 6 से डिविजिबल है, 6 टू जा 6 9 जा, करेक्ट. तो टाइम आया 2/9. अभी ये जो 2/9 आया है, आप उसको वेलोसिटी के इक्वेशन में डालोगे. सो देयरफॉर वेलोसिटी विल बी सब्स्टिट्यूटिंग इन v, सो वी विल गेट 27 इंटू 2/9 का स्क्वायर माइनस 12 इंटू 2/9. ओके, अभी सॉल्व करो इसको फर्दर. सो दिस विल बी 27, 2 का स्क्वायर 4, 9 का स्क्वायर 81, माइनस 12 इंटू 2, दैट इज 24/9. आगे आप सॉल्व कर लेना, बट यू गॉट द आइडिया. करे कैसे सॉल्व किया मैंने? ये वाला पेज भी भेज देना नोट्स पे सर. नोट्स में ही है ना, ये नोट्स में ही लिख रहा हूँ. हाँ ठीक है सर. ओके ओके सर. अभी अभी एक और सम करेंगे सिमिलर टाइप का, जस्ट गिव मी अ सेकंड. सर हमें वो साइन एक्स वैसा टाइप नहीं आएगा ना इसमें प्रॉब्लम्स में? ना, क्वाड्रेटिक होता है. साइन तो जस्ट आइडिया के लिए सीखा है. ओके सर. एक एक क्वेश्चन आप सॉल्व करो, अभी दो क्वेश्चन अपने को और सॉल्व करने, फिर लेक्चर एंड करेंगे. एक क्वेश्चन दे रहा हूँ और एंट्रेंस का ही है ये भी, क्या करेंगे पता है? बट मैं आपको हिंट कुछ नहीं देने वाला हूँ. आई वॉन्ट टू चेक कि हाउ स्ट्रॉन्ग योर बेसिक इज. ओके, आई एम नॉट गोना गिव अ सिंगल हिंट. And you have to tell me the answer in the chat only. Determine force required at time 3 seconds if the momentum is given by फोर टी स्क्वायर माइनस 90 प्लस 6. ओके, योर टाइम स्टार्ट्स नाउ. इफ यू डोंट नो द फॉर्मूला देन यू वोंट बी एबल टू अंडरस्टैंड. फॉर्मूला बोलो चलेगा? ना ना, बिल्कुल बिल्कुल नहीं. फिर तो मजा क्या, उनको भी सोचने दो सब. तुझे अगर बोलना ही है तो टाइप कर, वो भी प्राइवेट पे. इज देयर एनी फॉर्मूला फॉर फोर्स एंड मोमेंटम? नो पूजा, बट उसमें फोर्स किधर है? क्या गॉट वन आंसर फ्रॉम दृष्टि? आई डोंट नो, वेट लेट मी चेक. या एब्सोल्युटली करेक्ट, एक्सेलेंट दृष्टि. आगे सॉल्व कर नेहा, यू आर सो क्लोज. टाइम
टाइप करते करते तूने आगे सॉल्व किया होता तो अभी तक तेरा आंसर होता रेड. द ओनली थिंग दैट इज स्टॉपिंग यू राइट नाउ इज द फॉर्मूला. करेक्ट. So you will understand how much formulas are important in order to know any kind of sum. No, Rebecca. Why should I? Kidhar pe mass thodi diya hai maine. Why are you writing it in terms of m? So because momentum starts from m, so I wrote it as m. Acha, but okay, then it's correct. If you are calling it as m, then okay. I thought it was you are calling it as. No, Pooja. Shall I give you a hint? You have to think about Newton's second law. Actual second law of Newton. Not the F equals to MA. Because F equals to MA is not the Newton's second law. What is Newton's second law? Now you can tell me. What is Newton's second law? न्यूटन सेकेंड लॉ अकॉर्डिंग टू न्यूटन फोर्स इज रेट ऑफ मानो करेक्ट चेंज ऑफ मोमेंटम. सो फोर्स डीपी बाई डी टी होता है. दिस इज द एक्चुअल लॉ. ठीक सा करेक्ट है ना. तो साक्षी इंस्टेड ऑफ दैट एम वी यू कुड राइट कुड हैव रिटन पी ना. अभी मोमेंटम कितना दिया है आपको दैट इज पी फोर टी स्क्वायर minus 90 plus 6. The only thing that was stopping you was this formula. Is it necessary to write the actual formula? Matlab sum solve karte ho? Ayush correct hai, Diksha correct hai. Sir, is it necessary to write the actual formula before dm by dt? Sir, ek dm by dt is actual formula. क्या बोलते हैं, मेरे को भी एक्चुअली फॉर्मूला मालूम नहीं था. लेकिन मैंने अज्यूम किया कि ना इतने सारे हम लोग ने एग्जांपल किया सारे सब्स्टिट्यूशन जो प्रोसेस है वो ऊपर ही हो रहा है तो मैं भी ऊपर ही कर दिया. तो झोल मारा तूने. या फोर्स का एक्चुअल फॉर्मूला इज डीपी बाय डीटी ओनली. आया अभी आंसर? जिनको नहीं आया तो अभी आएगा. देखो 15 आंसर आना चाहिए. चेक करो आता है कि नहीं. विदाउट डेरिवेटिव एक बार फॉर्मूला बताओ. Without derivative, the formula is delta P by delta T. Or it is like this. Delta P is nothing but M V minus U upon T. M V minus U upon T is acceleration. So that is why F equals to M. But actual formula kya hai? Delta P by delta T. Ya phir DP by DT. Now is it clear? या फाइनल आंसर वही है. करेक्ट पूजा. तो ये हो गया आपका एक क्वेश्चन. नाउ एज आई सेड वी आर गोना सॉल्व वन लास्ट क्वेश्चन है ना बिफोर एंडिंग दिस लेक्चर. सो व्हाट विल बी द यूनिट? व्हाट इज यूनिट ऑफ फोर्स? दैट्स वन न्यूटन. यूनिट ऑफ फोर्स इज न्यूटन. सो फॉर टाइम इक्वल्स टू 3 देयर फोर्स विल बी 8 इनटू 3 माइनस 9. So that will be 24 minus 9. So that will be 15 Newton. Khatam. So aise solve karte hain. And I can see that many people have kept the camera off. Aapko next lecture mein nahi lunga. Aisa agar karna hai end ke. Are sir charge pe phone. Charging karke baithne ka. Agar power bank ke liye homework diya hai maine Pooja already. It's there in the notes. Ye dekh. Plus, there will be assignment that I will be uploading at the night, which will be related to entrance question. So, आपको दो-दो चीजें करनी हैं. एक और question. Sir, एक request था. बोलना. Sir. बोलना. सुन रहा हूँ मैं. बोल तो. वो क्या बोलते हैं? सबके यूनिट चाहिए थे. नहीं अभी 11th में है ना पहला टॉपिक. नहीं सर नहीं हुआ. गाइस व्हाट अबाउट अदर्स यूनिट्स? दूसरा चल रहा है.
खाली स्टार्टिंग में थोड़ा उसका बेसिक बताया था. अभी कौन सा चल रहा है सर? ऐसा यूनिट्स. हाँ बट अभी कौन सा चल रहा है? अभी कौन सा चल रहा है नीरज सर? अभी आपने स्टार्ट किया है फिजिक्स में सर? नीरज सर हैज नॉट स्टार्टेड एनीथिंग येट. हां सर अभी तक हम लोग को फर्स्ट लेक्चर भी नहीं हुआ है. ओके ठीक है तो वो सर उन्होंने चैप्टर 11 पढ़ाया है बहुत. हां तो नहीं नहीं वो बेसिकली सिखाएंगे आपको वो टॉपिक ले रहे. अगर वो नहीं ले रहे तो आई विल टीच यू दैट चैप्टर एंड व्हेन आई एम टीचिंग यू दैट चैप्टर एट दैट टाइम वी विल डिस्कस द क्वेश्चन. ओके नाउ आई एम गोना गिव यू वन आंसर और वन क्वेश्चन. इसका आंसर जो मेरे को सेंड करेगा ओके मींस आंसर जो बताएगा प्राइवेट पे देन ओनली दैट पर्सन कैन लीव द लेक्चर. अदर्स ऑल हैव टू सिट इन द लेक्चर. ओके और कैमरा ऑन करके आंसर करना. सर आपने क्या बोला अभी? तो वापस कर देना. नो सर यू डोंट हैव टू. हाँ बोल. मैंने बोला कि अभी मैं एक क्वेश्चन दूंगा ना वो आपको कैमरा ऑन करके सॉल्व करना है एंड अगर आपका आंसर करेक्ट आया और आपने मुझे सेंड किया देन ओनली यू कैन लीव द लेक्चर. सर हैज अ डाउट रिगार्डिंग द यूनिट्स दैट यू नाउ टोल्ड दैट अ फोर्स इज इक्वल मींस द यूनिट ऑफ फोर्स इज न्यूटन. So you wrote N, capital N. But sir, in the previous example you had taken, I think so, regarding the omega 1, which you found after the equal to. So which you have to find out, like before the equal to, after the equal to? नहीं उसमें left side में omega था ना तो मैंने omega का ही unit लिखा है rad per second. वो formula में d theta by dt था. So I took the help of the formula to determine the unit. But the unit that I have wrote was actually for omega only. समझा मैं क्या बोल रहा हूँ क्वेश्चन में? नो सर. अरे यूनिट रैड पर सेकंड किसका है? ओमेगा का है. मैंने किसका हेल्प लिया वो निकालने के लिए? फॉर्मूला का. सो इवन नाउ आई कैन टेक हेल्प ऑफ डीपी बाय डीटी टू फाइंड फोर्स का यूनिट व्हिच इज न्यूटन. अभी समझा? यस सर थैंक यू सर. वेलकम. किधर गया यार? आई एम लुकिंग फॉर दैट क्वेश्चन. आई एम नॉट गेटिंग इट. दिस वन इज लास्ट क्वेश्चन फॉर यू. ओके एंड एज आई सेड और ये एक्सटेंड क्यों हुआ लेक्चर इसका भी रीजन पता है ना आपको? भूलना मत वो रीजन. नेक्स्ट टाइम से जैसे लेक्चर में इन मारोगे कैमरा ऑन करना. जेनी कैमरा ऑन. विशा का कैमरा ऑन. ओके अ पार्टिकल हैज डिस्प्लेसमेंट और ना कुछ बुक्स में ना डिस्प्लेसमेंट को एस से डिनोट करते उसे कुछ फर्क नहीं पड़ता. इट्स जस्ट सिंबल इज डिफरेंट द कंसेप्ट इज सेम. जैसे कि यूएसएस में उन्होंने डिस्प्लेसमेंट को टी क्यूब माइनस 60 स्क्वायर प्लस 3t प्लस 4 दिया है. दे आर आस्किंग velocity when acceleration is zero. Okay. सर ये अभी तो यहाँ बड़ी क्वेश्चन अलग है ना. ट्राई करो इसको तो अगर तुमको आता है फटाफट तो फटाफट आंसर करो और फटाफट निकलो. और अगर मैंने किसी को बोला कि आपको सेंड करना है तो आपको सेंड करना पड़ेगा. इसमें लिख भी लेते हैं हम लोग. ये यूएसएस का क्वेश्चन है.
सर हमें फॉर्मूला में एस लेना है या एस एस ओके ठीक है सर एक्स के जगह एस होगा बाकी कुछ नहीं पूजा ये एस लेना है ना एस सर मैंने भेज दिया बट ऑप्शन में है ही नहीं तो कैसे मैं तेरा करेक्ट कर लूं दृष्टि इवन योर आंसर इज इनकरेक्ट अगर आपको ऑप्शन में से मैच ही नहीं हो रहा है तो हाउ कैन आई से इट इज करेक्ट और इधर दैट और या फिर ऑप्शन गलत होंगे अगर आप इतना श्योर हो तो हो सर ऑप्शन गलत है अच्छा ऑप्शन गलत हाँ सर ऑप्शन ही गलत है अच्छा मैं ओरली सॉल्व करता हूँ रुक एक मिनट क्या बोल रहे हैं अक्षय सच्चे में ऑप्शंस गलत आ रहे हैं सब लोग यही बोल रहे हैं सर चल कुछ भी तुम लोग गलत सॉल्व कर रहे हो अभी मैंने सॉल्व किया मेरे को करेक्ट आया सर आपने क्या बोलते हैं -12 × 3 किया 2 है ना जब टी 2 आया तो आपने 2 करना चाहिए आपने 3 किया क्या बोल रहे हो मैंने -3 × क्या किया मैंने बराबर किया वो टी स्क्वायर आता है तो 3 × 2 का स्क्वायर कितना होता है 4 तो मैं 4 ही करूंगा ना वो 3 × वो 4 हुआ लेकिन बाद में -12 × 2 आना चाहिए आपने 3 किया मैं 6 × 2 = 12 किया मैंने सर सॉल्यूशन भेजा मैंने आपको आपके व्हाट्सएप नंबर पे मेरे को नहीं आया रे इंटरनेट स्लो है किसी का भी आंसर मैच नहीं हो रहा है किसी का भी ओके आई एम गेटिंग वन आंसर नाउ इज इट रियली दैट टफ वेट अ सेकंड लेट मी आई हैव टू चेक द आंसर नाउ मेरे पास है सर प्लीज वेट या दीस पीपल कैन गो वारी दृष्टि दृष्टि बोथ दृष्टि दृष्टि कैन गो हाँ वो यहाँ तक करेक्ट है फिर इसके बाद एक्सेलरेशन निकालना पूजा ये तो तूने वेलोसिटी निकाला ना नाउ यू हैव टू फाइंड आउट एक्सेलरेशन ये देख तूने पहले एक्सेलरेशन निकाला हाँ करेक्ट है हाँ बराबर है क्या किया इसने गलती महान आदमी अक्षय व्हाट इज -12 + +12 - 24 रे +12 - -24 क्या होता है बता सर +12 - 20 अरे बाप रे हाँ अभी रियलाइज हुआ ट्वेंटी फोर पीपल कैसे बैठ बचे ऐसे ज्यादा बचने चाहिए थे आधे लोग ऐसे ही भाग गए लगते यस अक्षय नाउ इट्स करेक्ट यू कैन गो थैंक यू सर बाय बाय सेंडिंग नोट्स इन अ व्हाइल हाँ अभी करेक्ट है पूजा अभी ये एक्सेलरेशन किससे इक्वेट करेगी जीरो से बराबर नहीं मानो इनकरेक्ट आंसर एक्सेलरेशन जीरो से इक्वेट क्योंकि उन्होंने जीरो बोला है जीरो से इक्वेट करके टाइम निकाल और वो टाइम वेलोसिटी में डाल सर मैंने भी सेंड किया देखो ना बैटरी लो हो रहा है अच्छा तूने सेंड किया है क्या हाँ बराबर है यू कैन सर आप ये सब भेजने वाले हो ना सर आपका भी बैटरी लो हो रहा है यस हाँ बोलो मेरा वो पेंसिल का बैटरी लो है
ठीक है, जिनको नहीं समझा उनके लिए देखो, पहले वेलोसिटी फाइंड आउट करोगे ds by dt डेरिवेटिव, तो d by dt of t cube minus 60 square plus 3t plus 4, करेक्ट? t cube का डेरिवेटिव होता है 3t square, 60 square का डेरिवेटिव 12t, क्योंकि वो 2 नीचे आता है, बराबर ना, तो 6 2s are 12 plus 3, ये हो गया आपका वेलोसिटी, लेट इट बी इक्वेशन नंबर 1. अगर अभी आप एक्सेलरेशन फाइंड आउट करोगे तो दैट विल बी dv by dt. So that will be d by dt of, yes, yes. So d by dt of 3t square minus 12t. So 3t square का क्या हो जाएगा? 3 बाहर आएगा, t square will be 2t minus 12. तो ये रहा आपका acceleration which is 0. कुछ गड़बड़ किया मैंने. नहीं, बराबर है. ठीक है. So this will be 3 2s are 60 minus 12 which is 0. So 12 will be equals to 60. Yeah, Pooja, you can go. T equals to 2 आ गया. फिर उसके बाद acceleration क्या हो गया? Sorry, velocity क्या हो गया? Substitute करो इसको equation में. So that will be 3 into 2 square, that is t square, minus 12 into 2. फिर उसके बाद plus 3. So what is the final answer? So final answer is 3 4 minus 12 to the 24 plus 3. So solve karoge, minus 9 is the final answer. Ho gaya aapka question solve. Kya aaj ke sare concepts aapko clear huye? Sir, why did you again find velocity? Again thodi find. Matlab, sir, last mein. Velocity ka equation tune sirf find out kiya na? Sir, maine velocity dhunda, uska equation nikala, fir acceleration ka bhi kiya aur time mila aapko. हाँ, फिर टाइम को तू वेलोसिटी में पुट नहीं करेगी? पर सर हमें वेलोसिटी चाहिए ना, टाइम नहीं चाहिए. तो ठीक है, फिर तूने वेलोसिटी निकाल दिया, क्या आया बता तेरे को वेलोसिटी? 3t² minus 12t plus 3. हाँ, ऑप्शन में बता वो कहाँ पे है. नहीं है सर. हाँ, अभी समझा क्यों? So that means you have to change your answer as per the. Okay, very good, Jyotika. You can go. Everyone can go now. Chalo, bye bye. Take care. Thank you so much, sir. Shreya, you can sleep now. Huh? Shreya, yawning kar rahi bol rahi. Take care. Chalo, bye bye. Take care. But we write acceleration with an arrow above it or just A? No, just magnitude, na? We are not talking about direction over here. Yahan pe IJK kidhar hai? IJK hota to acceleration ke upar arrow hota. Yahan pe sirf T hai na, time hai. Getting my point? Yes, so this sir. Is scalar representation, so we don't need arrows. Okay, sir. Thank you. Bye bye, guys. Take care. Have a good day.